A very good evening to all of you, to all students, parents and participants, and also to the distinguished team of Shaurya Bharat Defense Exams Learning App. You all are welcome to this meeting. The title of this webinar today is How to Crack Sainik School Examination. And aaj is webinar ke through hum aapko denge kuch bahut useful tips, right? Jisko ki hum kehte hai na लास्ट मिनट ब्रश अप्स एंड लास्ट मिनट टिप्स, सो दैट जो अभी वन मंथ टाइम आपके पास में एग्जैक्ट आज से बचा है, यू कैन यूटिलाइज दिस टाइम टू द मैक्सिमम, राइट? कैन वी हैव द प्रेजेंटेशन प्लीज? सो स्टूडेंट्स, आज की मीटिंग का जो एजेंडा है, पर्पस है, वो आपको सैनिक स्कूल में अपनी सीट रिजर्व करने के लिए फुली प्रिपेयर करना है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी टेल यू आज का जो हमारा मीटिंग प्लान है, I'll discuss it with you. सबसे पहले our mentor, our chief and the CEO of the company Shaurya Bharat Defense Exams Learning App, Captain Atul Kulshresh sir will address you. वो आपको provide करेंगे कुछ very useful tips about how to crack Sainik School examination and आपका मोरल बूस्ट अप कैसे रहेगा, how to keep up your morale, आपकी spirits कैसे high रहेंगी. He will tell you and he will guide you about all this. Then our co-founder and COO, Chief Operating Officer of the company, Dr. Vanita, she will provide you some very powerful memory booster tips, jisse ki aap apni memory boost kar payenge and you will be able to retain better for the examinations. In this session, we will give you some subject-related tips also. Our expert faculty team comprising of Mr. Sanjay Deru, Maths faculty, Ms. Jyoti Gaur, faculty for GK, General Knowledge and General Science, Ms. Kusha, English faculty, then Ms. Lalita, again English faculty, and then Mr. Chandruveer, who is faculty expert for GK and Social Science, they will give you some subject related tips. But before that, let me give you a brief overview about this Sainik School and Military School entrance exam. So I will give you a general view, and for subject related tips, we will hand over to our subject experts. And beta, aap log sab free hain. You are always free to ask any question. Aap chat box mein questions likhiye. Our expert team will provide answers to all your questions, right? So without any wasting any time, let us start. Over to you, sir. Please address the forum. Yeah, very good evening, my young friends, right? I would rather say. And I also welcome all the parents jo abhi apne bachchon ke saath is webinar mein present hain. I extend my warm welcome and extend welcome on behalf of my team. आज जो ये वेबिनार है और जो सारी टीचर्स और मेरी जो फैकल्टी टीम है, जो एक्सपर्ट है सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल और नवोदय स्कूल की क्लासेस को जो पढ़ाते हैं और जो सिलेक्शंस देते आ रहे हैं, वो टीम आज आपको बहुत विस्तार से किस प्रकार से हम आने वाला एक महीना जो है उसको हम सुनियोजित तरीके से कैसे हम प्लान कर सकें उसके बारे में आज बातचीत होगी, जैसा कि आपको मेघा ने बताया. और साथ ही साथ डॉक्टर वनीता भी आपको बहुत सारे यूजफुल टिप्स देंगे जिससे कि आप अपनी मेमोरी को, अपनी याददाश्त को बढ़ा सके. मेरे प्यारे बच्चों, आज की जो वेबिनार है ये एक इम्पॉर्टेंट सेशन है जो कि ना सिर्फ आपको सैनिक स्कूल एग्जाम, चाहे वो सिक्स स्टैंडर्ड का है, चाहे वो नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए है, उसके लिए आपको गाइड करेगा, बल्कि अगर आप मिलिट्री स्कूल आरएमएस के लिए भी अप्लाई कर रहे हैं या फिर आप नवोदय स्कूल के लिए, नवोदय विद्यालय के लिए भी अप्लाई कर रहे हैं, तो वहां के लिए भी आपको ये सेशन काफी यूजफुल मिलेगा. हालांकि हम नवोदय विद्यालय के लिए एक सेपरेट सेशन और लेके आएंगे जल्दी ही, लेकिन ये सेशन अनडाउटेडली सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल और नवोदय विद्यालय के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. मैं आप सब यही कहना चाहूंगा कि ये जो एक महीना है, इस एक महीने का मेहनत का हमें फल क्या मिलेगा, व्हाट फ्रूट वी विल गेट इन फ्यूचर, ये बहुत समझना जरूरी है. आज अगर हम इंडियन आर्म फोर्सेस को देखते हैं और इंडियन आर्म फोर्सेस के अलावा हम पैरामिलिट्री फोर्सेस या फिर हम जो इस कंट्री के जो आईपीएस वगैरह है वहां देखते हैं, तो हमें अधिकारी के लेवल पे बहुत करीब अराउंड 50-60% ऑफिसर्स
ऐसे मिलते हैं जो कि बैकग्राउंड पॉइंट ऑफ व्यू से सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल या नवोदय स्कूल या आरआईएमसी से पढ़े हुए। एनडीए के अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग इनटेक है उन बच्चों का जो कि सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल, इन सभी एलीट स्कूल से पढ़ के जाते हैं। तो आप आज जो मेहनत कर रहे हैं और ये जो एक महीना आपको जो मेहनत करनी है, एक्चुअली ये आपके लिए एक फॉर्मेटिव टाइम है जहां पर आप अपनी लाइफ को फ्रेम करने जा रहे हैं। और मुझे खुशी है इस बात की, और मैं उन सभी पेरेंट्स को भी बहुत उनका इस्तकबाल करता हूं कि आपने इस यंग एज में अपने बच्चे के ड्रीम्स को समझा, उसको चैनलाइज किया, आपने पूरी एनर्जी उसके बच्चे के ड्रीम्स को सच करने के लिए लगाई है। और यहाँ पर मैं आप सभी को आश्वस्त भी करना चाहता हूँ कि शौर्य भारत की जो टीम है, जो हमारी पूरी टीम है, वो काबिल है। आपके जो सपने हैं, आपने जो अपने बच्चों के लिए जो सपने देखे, अपने बेटे के लिए, अपनी बेटी के लिए, उसको सक्षमता से उसको पूर्ण करने में हमारी टीम पूरी तरीके से सक्षम है, काबिल है। ना सिर्फ हमारी टीम जो है, ना सिर्फ एक अच्छे एकेडमिशियंस है, बल्कि उनका जो इंटेंट है, जो उनकी नियत है एक स्टूडेंट के प्रति, वो बहुत ही आला दर्जे की है। ये पूरी टीम डॉक्टर वनीता की लीडरशिप में काम करती है और हमारा उद्देश्य यही रहता है कि कैसे हम हमारे हर स्टूडेंट को हम अधिक से अधिक उसके जो उसका ध्येय है, जो उसने सोचा लाइफ में, एम जो उसका है, उसको अचीव करने में हम कैसे मदद कर सकते। मैं आपको बताना चाहूंगा और आपको इस लाइन से बताना चाहूंगा, जब हम आर्म फोर्सेस ऑफिसर बनते हैं, जो कि आप जरूर बनेंगे, यकीनन बनेंगे, क्योंकि जब आप सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल और नवोदय विद्यालय में पढ़ेंगे, तो आप अपनी एक बहुत ही टेंडर एज से, बहुत ही अर्ली एज से उस माहौल में ढलेंगे। आपका एम और ज्यादा रिफाइंड होगा, आप बहुत ज्यादा अलाइंड होंगे और आप दिन रात केवल उसी चीज को सोचेंगे कि मुझे आर्म फोर्सेस में जाना है और मुझे एक डिसिप्लिन लाइफ जीनी है और एक बेहतरीन लाइफ जीनी है। मैं आपको बताना चाहूंगा, बीइंग फ्रॉम आर्मी या फिर आर्म फोर्सेस, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, पैरामिलिट्री फोर्सेस, पुलिस सर्विसेज एट सीनियर लेवल आर द बेस्ट इंस्टीट्यूशन टू वर्क, आर द बेस्ट वे टू सर्व द कंट्री। आप सभी ने इस टेंडर एज में इस बात को चुना है, आप सभी तारीफ के काबिल हैं। और मैं यही चाहूंगा कि ये सेशन जो आने वाला 1 आवर है, आपकी प्रिपरेशन को एक नई दिशा दे, आपकी प्रिपरेशन को बहुत ऑब्जेक्टिव बनाए। और यकीनन शौर्य भारत ऐप के माध्यम से मुझे यकीन है कि आप सब पढ़ रहे होंगे, आप सब उससे लाभान्वित हो रहे होंगे। और हम लोग बहुत मैं ये कहूंगा कि कटिबद्ध होके, बहुत ही ज्यादा आप लोगों के प्रति कमिटेड होके हम उस पर हर काम करते हैं। हमारा स्लोगन कह लूं कि भारत का स्वर्णिम गौरव शौर्य भारत लाएगा। हम इसी आधार को और इसी हमारे थॉट को कि इस देश का स्वर्णिम गौरव जो है वो शौर्य भारत लेके आएगा, हम कार्यरत हैं, हम मेहनत करते हैं और करते रहेंगे। अब मैं आप सभी से पुनः इस सेशन के अंत में आप सभी से मिलूंगा, आपसे फिर बातचीत करूंगा और इस सेशन को कल्मिनेट करूंगा। और अब मैं इस पूरे सेशन की डोर वापस मेगा को देता हूं, सो दैट इसको आगे लेके चलें। थैंक यू सो मच आप सभी का इस सेशन को ज्वाइन करने के लिए। जय हिंद। थैंक्स फॉर योर काइंड वर्ड सर, थैंक यू सो मच। नाउ स्टूडेंट्स, लेट अस अंडरस्टैंड मेमोरी बूस्टिंग टिप्स फ्रॉम डॉक्टर वनिता। मैम, ओवर टू यू, प्लीज प्रोवाइड योर एबल गाइडेंस टू आवर किड्स। Yeah, thank you all. Good evening, dear students and parents. आज का वेबिनार, वी होप शौर्य भारत की पूरी टीम ये समझती है कि हम बेहतर तरीके से इस सेमिनार को आपके लिए ऑर्गेनाइज करते हुए कुछ फ्रूटफुल एंड प्रोडक्टिव एंड कंस्ट्रक्टिव वे में इसको आगे ले जा सके, सो दैट आपके लिए यूजफुल साबित हो। आज हम बात करने वाले हैं हमारे 6 पावरफुल टूल्स की, जो कि आपकी मेमोरी को शार्प करते हैं। तो अगर हम इसके ऊपर आगे बढ़ते हैं, तो इस तरह की चीजें हमारे हर तरह के एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए यूजफुल है, हमारे स्कूल्स के एग्जाम्स के लिए यूजफुल है, बिकॉज इन टर्म्स ऑफ मेमोरी व्हेन वी टॉक अबाउट व्हाट वी स्टडी, तो जितना भी हम समझते हैं, जितना हम पढ़ते हैं, जितना हम याद रखने की कोशिश करते हैं, उसमें हम किस तरीके से अपने आप को नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकते हैं, उन सारे पॉइंट्स की हम आज यहाँ पे बात करने वाले हैं। So let's start point to point. Let's start with the first point. जो हमारा first point है वो क्या कहता है, इसके ऊपर हम आगे नजर डालते हैं। So the first point says
स्पेस्ड रेपिटेशन. स्पेस्ड रेपिटेशन का मतलब क्या है बेटा, कि जो भी हम स्टडी मटेरियल पढ़ते हैं उसको हमें एक इंक्रीमेंटल टाइम के साथ, एक इंक्रीमेंटल टाइम इंटरवल के साथ हमें उसे बार बार पढ़ना चाहिए. इंस्टेड ऑफ कि मैं एक बार पढ़ लिया मैंने और मैं सोचूं कि एग्जाम के एंड में मैं उसको रिवाइज कर लूंगा तो मुझे वो चीज याद रह जाएगी, तो ऐसा नहीं हो पाता है. एक साइकोलॉजिस्ट हैं जिनका नाम, इनका फोटो दिख रहा है आपको स्क्रीन के ऊपर, हरमन एबिंगॉस. इन्होंने एक स्टडी किया और इन्होंने स्टडी करके ये बताया कि अगर आप किसी चीज को एक पर्टिकुलर टाइम इंटरवल के बाद बार बार से उसको पढ़ते हैं, बार बार उसको रिवाइज करते हैं, तो वो चीजें आपको ज्यादा जल्दी याद रहती हैं. इंस्टेड ऑफ फटाफट से बार बार रिवाइज करने के, या इंस्टेड ऑफ जो कि आपने एक बार पढ़ा और बाद में रिवाइज किया. अकॉर्डिंग टू हिम वो ये कहते थे कि जो भी आपने पढ़ा है उसको इंस्टेंटली आप 100% याद रख सकते हैं, लेकिन उसके एक घंटे बाद आप उस चीज को 44% ही याद रख पाते हैं जो आपने पढ़ा है. सो what ही बेसिकली says कि मेक नोट्स जस्ट आफ्टर दी क्लास. जैसे ही आपकी क्लास खत्म हुई, जैसे ही आपने टीचर को सुना, चाहे वो आपकी ऑफलाइन क्लास है, चाहे आपकी ऑनलाइन क्लास है, चाहे आपने जो भी चीज पढ़ी, चाहे किताब से भी आपने डायरेक्ट पढ़ी, तो उन सारी चीजों के नोट्स या उन सारी चीजों के पॉइंटर्स आप फटाफट से उसी समय लिख लीजिए, तो आपको याद रहेंगे वो 100%. और फिर उसको एक पर्टिकुलर टाइम के साथ, स्पेस्ड रेपिटेशन के साथ, उसको हर थोड़े इंटरवल के बाद, अगर आपको लगता है मैं हर वीक उस चीज को पढ़ूंगा, हर 10 डेज में उस चीज को पढ़ूंगी, तो वो चीज आपको ज्यादा याद रहेगी. तो एग्जाम्स के पहले अपने फ्लैश कार्ड्स बना के रखें इस इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के साथ में, ताकि आप उसको एग्जाम से कुछ दिन पहले आप उसको रिव्यू कर सके, रादर देन जस्ट 24 आवर्स बिफोर द एग्जाम. So that's the most important point for all of us to remember. Spaced repetition के साथ हम पढ़ाई करें. जब अब आगे बढ़ते हैं अपने next point की तरफ, which says active reiteration. Active reiteration मतलब जो भी चीज आपने पढ़ी है बच्चा, उसको आप किसी और को पढ़ाने की कोशिश करें, उसे किसी और को पढ़ाएं. चाहे आपने जो चीज पढ़ी है या जो चीज आपने समझी है, जो अंडरस्टैंड करी है, अपने मम्मी को बताइए कि मैंने आज ये पढ़ा है, और उस चीज का लेक्चर वापस मम्मी को एज ए टीचर आप वापस समझाएं, या पापा को समझाएं, या अपने भाई बहन को बताएं. अगर कोई भी सुनने के लिए सामने नहीं है उस वक्त, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, आप अपने टेबल चेयर को ही पढ़ा दें. लेकिन उस चीज का फायदा ये होता है हमें कि जब हम किसी को सेम चीज जो हमने पढ़ी है उसको समझाने की कोशिश करते हैं, तो उसका हम सिंपलेस्ट फॉर्म में उसका कन्वर्जन करते हैं. हमारे दिमाग अपने आप से उस चीज को फॉलो करता है कि हम उस चीज को अपने आप कंपाइल करके एक शॉर्ट फॉर्म में अपने दिमाग में बना लेते हैं, और फिर अकॉर्डिंगली हम उस चीज को पढ़ाते हैं. सो दैट मेक्स कि हमारी अंडरस्टैंडिंग और क्लियर होती है और हम चीजों को और बेहतर तरीके से समझते जाते हैं. ठीक है, देन वी कम टू आवर नेक्स्ट पॉइंट व्हिच इज डायरेक्टेड नोट मेकिंग. डायरेक्टेड नोट मेकिंग का मतलब क्या है बेटा, कि जितनी भी आपकी, आपने अगर कोई चीज पढ़ी, आपने कोई चीज समझी, उसके बाद कुछ ऐसी चीजें होंगी जो हमारे प्रॉब्लम एरियाज होंगे, कुछ ऐसी चीजें होंगी जिन सवालों के जवाब हमें पता नहीं होंगे, तो हमें उन सवालों को समझना है कि वो कौन से सवाल हैं, उसको एक प्रॉपर क्वेश्चन के फॉर्म पे एड्रेस करना है कि ये क्वेश्चन है जिसका आंसर मुझे नहीं आता है. नाउ स्टार्ट वर्किंग ऑन दैट क्वेश्चन. उस क्वेश्चन का आंसर हमें पता करना है, एंड डोंट टेक रेस्ट अंटिल एंड अनलेस यू गेट द आंसर ऑफ दैट पर्टिकुलर क्वेश्चन. तो गेट द आंसर ऑफ योर क्वेश्चन, चाहे वो आपको टीचर से पूछना पड़े, चाहे डाउट बॉक्स से समझना पड़े, चाहे बुक से समझना पड़े, चाहे गूगल या इंटरनेट से सर्च करना पड़े, तो उस क्वेश्चन का पीछा तब तक नहीं छोड़ना है जब तक कि वो क्वेश्चन का हमें आंसर ना मिल जाए. सो दैट विल गिव यू अ बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ एवरीथिंग. और जो चीज आपने इतनी मशक्कत के साथ में ढूंढ के समझी होगी, वो चीज आप भूलोगे नहीं, वो चीज हमें हमेशा याद रहेगी. सो दीज आर द टॉप 3 पॉइंट्स जो हमने पढ़े. Now, if you talk about the next point, which says writing on paper. Writing on paper का मतलब क्या है? हम जो भी चीज पढ़ते हैं, उन सब चीजों को हम अपने नोट्स में एक हार्ड कॉपी के ऊपर लिखें, अपने कागज पेन से लिखें, क्योंकि यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के साथ में जब एक पोल किया गया, तो उसमें उन 94% बच्चों ने ये कहा कि वो पेपर के थ्रू जब पढ़ते हैं, पेपर पर लिख कर अपने नोट्स बना के जब पढ़ाई करते हैं, तो उन्हें वो चीज ज्यादा याद रहती. तो हमें क्या करना है कि उन पेपर्स पे लिखे हुए नोट्स को याद करना है. उससे फायदा क्या है, हो सकता है मैं नोट्स तो अपने मोबाइल पे भी बना सकती हूँ, अपने टैब पर भी बना सकती हूँ, अपने कंप्यूटर पे भी बना सकती हूँ, बट क्योंकि इंटरनेट उन सब चीजों के साथ जुड़ा हुआ होता है, तो वो हमें डिफोकस करता है. जो जितने भी नोटिफिकेशन आते हैं वो हमें डिस्टर्ब करते हैं, कोई और पर्टिकुलर वीडियो या म्यूजिक या ऑडियो या सॉन्ग या मूवी में हम फंस जाते हैं, तो हम अपनी चीजों को
डेविएट कर देते हैं. तो इसीलिए हमारे लिए हार्ड कॉपी पे लिखना बहुत जरूरी है ताकि हम डिफोकस ना हो, और साथ ही साथ हार्ड कॉपी पे जो हम चीज लिखते हैं उसको हाईलाइट करना, उसको एनोटेट करना, उसके अराउंड मार्जिन्स पे लिखना बहुत आसान होता है, और जो हाथ से हम खुद लिखते हैं वो चीज हमें दोबारा से बहुत आसानी से याद रहती है. सो दिस इज द फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट दैट वी शुड फॉलो टू बूस्ट अप आवर मेमोरी. नाउ एज फार एज किड्स आर कंसर्न, चाहे किड्स हो, चाहे बच्चे हो, चाहे पेरेंट्स हो, हम सभी ये बात मानते हैं कि हमें अपना लाइफ टाइम एक अच्छी नींद लेनी चाहिए और एक अच्छी एक्सरसाइज करनी चाहिए. व्हाई वी शुड डू दैट? बिकॉज हमारा ब्रेन जो है सबसे ज्यादा इंफॉर्मेशन किस टाइम पे एब्जॉर्ब करता है? जब सोने के टाइम से पहले और एक्सरसाइज के टाइम के बाद. जब सोने से पहले आप जो चीज पढ़ेंगे, जो चीज आप देखेंगे, जो चीज आपने समझी है वो आपको ज्यादा याद रहेगी, और अगर एक्सरसाइज करने के बाद आपने कोई चीज को पढ़ा है, देखा है, समझा है, वो आपको ज्यादा याद रहेगी. उसका कारण है कि एक एक पर्टिकुलर तरह का हमारा जो ब्रेन के अंदर एक पर्टिकुलर यू नो देर इज अ मटीरियल इन द ब्रेन एंड देर इज अ स्पेशल पार्ट इन द ब्रेन विच इज नोन एज हिप्पोकैम्पस. वो हमारी इंफॉर्मेशन को ज्यादा से ज्यादा रिटेन करने में मदद करता है बिफोर द स्लीप एंड आफ्टर द एक्सरसाइज. अगेन इफ यू टॉक अबाउट द एक्सरसाइज पार्ट, एक्सरसाइज के थ्रू हमारे ब्रेन के अंदर एक प्रोटीन होता है जिसका नाम होता है ब्रेन डिराइव्ड न्यूट्रोट्रॉफिक फैक्टर. ये क्या करता है? हमारे ब्रेन को ऑप्टिमम लर्निंग के लिए तैयार करता है और क्रिएटिव थिंकिंग को हमारी बढ़ाता है. तो हमें क्या करना है? मिनिमम 7-8 घंटे की नींद हमको लेनी है अच्छे से, और डेली हमें एक्सरसाइज करनी है, और नींद लेने से पहले जो भी हमने दिन भर में पढ़ा है उन पॉइंटर्स को रिवाइज करते हुए अपने दिमाग में पढ़ना है और सो जाना है मस्ती से, और शाम को रोज एक्सरसाइज करनी है, और एक्सरसाइज के बाद आराम से अपनी चीजों को समझते हुए हमें पढ़ाई करनी है. राइट? नाउ द लास्ट पॉइंट विच कम्स एज यूज द इटालियन टोमेटो क्लॉक, जिसका मतलब ये है कि हम जब भी कोई चीज पढ़ते हैं या समझते हैं हमें 25 से 30 मिनट्स तक की इंटेंस स्टडी उसके ऊपर बहुत ज्यादा फोकस्ड रूप में अप्लाई कर पाते हैं. क्योंकि जब आप 30 मिनट इंटेंस स्टडी कर लेते हैं तो 5 मिनट का आपको ब्रेक लेना चाहिए. ऐसा नहीं कि 2-4, 5-6 घंटे लगातार पढ़ते रहें. सबसे बेटर आइडिया क्या है? इटालियन टोमेटो क्लॉक कहता है कि 25 मिनट या 30 मिनट तक ही हमारा ब्रेन सबसे ज्यादा इंफॉर्मेशन को रिटेन करता है. उसके बाद जो भी इंफॉर्मेशन हमारे दिमाग में जाती है वो धीरे धीरे टेपर होने लग जाती है. तो हमें क्या करना है? रोज जो हम अगर हम 3 घंटा पढ़ते हैं दिन में या 4 घंटा, सेल्फ स्टडी की मैं बात कर रही हूँ बेटा, जो सेल्फ स्टडी आप करते हैं उसको आधा घंटा पढ़िए, 5 मिनट का ब्रेक लीजिए, मम्मी से बात कीजिए, पापा से बात कीजिए, हेलो हाय कीजिए, कोई एनर्जी ड्रिंक पीजिए, कुछ स्नैक्स खाइए, एक चक्कर काट के आइए, और 5 मिनट बाद आके वापस नेक्स्ट हाफ एन आवर पढ़िए, फिर 5 मिनट का ब्रेक लीजिए, फिर हाफ एन आवर पढ़िए. सो इससे आपकी मेमोरी जो होगी वो बूस्टअप होती जाएगी, एंड दिस मेथड विल मिनिमाइज डिस्ट्रैक्शन और आपकी प्रोडक्टिविटी को बूस्टअप करेगा. तो अगर आप इन 6 पॉइंट्स को एक तरीके से समझने की कोशिश करेंगे तो आप ज्यादा से ज्यादा अपनी मेमोरी को बढ़ा पाएंगे. जस्ट टू रैप अप, हमने बात करी थी स्पेस रेपिटेशन की, हमने बात करी थी एट्रिशन की, हमने बात करी थी पेपर मेकिंग की, पेपर पे नोट्स बनाने की, हमने बात करी थी कि हम जो चीजें पढ़ते हैं उनके साथ साथ में हम अच्छी स्लीप लें, अच्छी एक्सरसाइज करें, एंड लास्ट टू लास्ट हम टोमेटो को, इटालियन टोमेटो क्लॉक को फॉलो करें. सो बेटा ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्जाम्स, एंड आई विश कि आप शौर्य भारत ऐप के साथ में अपनी पढ़ाई बेहतर तरीके से कर रहे होंगे और अपने टीचर्स के साथ 1-to-1 कॉन्वर्सेशन कर रहे होंगे, और जो डाउट्स आपको आ रहे होंगे वो डाउट्स आप अपने डाउट बॉक्स में हाथों हाथ उनसे पूछते होंगे और रिजॉल्व करते होंगे. सो थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग टू अस, फॉर गिविंग टाइम टू अस. सो मेघा, अप टू यू. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच मैम. एंड मैम एंड स्टूडेंट्स, आई एम श्योर जो टिप्स मैम ने दी हैं दे विल हेल्प यू अ लॉन्ग वे इन बूस्टिंग योर मेमोरी एंड ऑल्सो टू कीप योरसेल्फ fit and healthy to prepare well for the examination. Thank you so much, ma'am. Chaliye, let us start. Can we have the presentation, please? Next slide. Yes. Beta, this is a brief introduction about timelines. Jaisa ki aap sabhi ko pata hai, online applications aap log fill kar chuke hain. And important question here is admit cards. Admit card aapko milenge, beta, December 2021 mein Sainik School ke and for military schools in January 22. Date of examination is very crystal clear, 9th of January for Sainik School
And for military school, it is 23rd of Jan. The expected date of result for both the exams is February. और मेडिकल के लिए जो टेंटेटिव डेट अभी एज ऑन डेट है इट इज मार्च 2022. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. अब समझते हैं बेटा पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन फॉर क्लास 6 सैनिक स्कूल 6 क्लास. फोर सेक्शंस हैं, मैथमेटिक्स, इंटेलिजेंस, लैंग्वेज एंड जीके. हर सेक्शन में से आपको मैथ्स में से मिलेंगे 50 क्वेश्चंस एंड इंटेलिजेंस, लैंग्वेज एंड जीके 25 क्वेश्चंस. Then maths का हर करेक्ट आंसर आपको देगा 3 marks and other subjects will give you 2 marks for each correct answer. Total number of questions 125 and total weightage of marks 300. और जो आपको एग्जाम में टाइम अलॉट किया जाता है इट इज 120 minutes, right? And यहाँ बेटा टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है. So broadly speaking, यदि हम सेक्शन वाइज बात करते हैं तो give 70 minutes time to maths. And इसके अलावा 25 for intelligence, 20 minutes for language and 20 minutes for GK. तो overall 135 minutes to attempt your paper and last के 15 minutes keep reserved for revision. Revision बहुत important है. In case you missed any question या फिर कोई question आप बाद में attempt करना चाहते हैं, you can use your last 15 minutes for this purpose, right? Now let's move on to next slide please. Sainik School 9th class pattern. यहाँ 5 सेक्शंस हैं, मैथ्स, इंटेलिजेंस, इंग्लिश, जीएस एंड सोशल साइंस. नंबर ऑफ क्वेश्चंस, मैथ्स का वेटेज मैक्सिमम है 50 क्वेश्चंस एंड रेस्ट ऑल द सेक्शंस कंप्राइज ऑफ 25 क्वेश्चंस ईच. मैथ्स का हर करेक्ट आंसर आपको देगा 4 marks एंड द रिमेनिंग जो भी टॉपिक्स बचे हैं वहां पर एवरी करेक्ट आंसर विल गिव यू 2 marks. ओवरऑल 150 क्वेश्चंस, टोटल वेटेज ऑफ एग्जाम 400 marks, टाइम ड्यूरेशन 180 मिनट्स यानी कि 3 hours. और यहाँ भी टाइम मैनेजमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो बेटा सबसे पहले ध्यान रखना मैथ्स के लिए फर्स्ट सेक्शन आप मैथ्स को अटेम्प्ट करते हैं वहां पर 75 मिनट्स का टाइम देना. देन इंटेलिजेंस 25 फॉर इंग्लिश, जनरल साइंस 20 मिनट्स एंड सोशल साइंस अगेन 20 मिनट्स. सीधा सा फंडा है बेटा, 1 question 1 minute, दैट्स इट. So 165 minutes में paper attempt करिए and again keep your last 15 minutes for revision, right? In timelines पर यदि आप चलेंगे तो it will be beneficial for you. आप time से अपना paper कर पाएंगे and you will be able to revise it also. Next slide please. Next pattern of examination for military school. Slightly different from Sainik School. 4 sections. English, Intelligence, Mathematics and GK and Current Affairs. सभी sections में number of questions 50 हैं and every correct answer gives you 1 mark. And the total section wise weightage है बेटा, every section carries a weightage of 50 marks. Overall 200 questions for 200 marks and time duration 2 hours. Right? Next slide please. Now pattern of exam for RMS 9th class. यहां पर बेटा अंडरस्टैंड इट प्रॉपरली, इसमें 2 papers होंगे. फर्स्ट पेपर होता है इंग्लिश, हिंदी एंड सोशल साइंस एंड द सेकंड पेपर कंसिस्ट ऑफ मैथ्स एंड साइंस, राइट? इंग्लिश 50, हिंदी 20, सोशल साइंस 30 क्वेश्चंस, मैथ्स 50, साइंस 50. हर राइट आंसर आपको देगा 1 mark, राइट? एंड टोटल मार्क्स अगेन 200 marks, 200 questions, ड्यूरेशन 2 hours. I hope beta this paper pattern is clear to you. Next slide please. Now very important point. यहाँ पर beta एक बहुत important point है आपके सामने कि आपको हर section को individually pass करना है. Passing marks का यहाँ पर मतलब क्या है? That you have to clear each section individually. Suppose आप मैथ्स में स्ट्रॉन्ग हैं, राइट? और आप दूसरा कोई पार्ट में वीक हैं, आप सोचते हैं मैं मैथ्स से ही बिल्डअप कर लूंगा. डोंट बी मिस्टेकन, आपको इंडिविजुअली सब सेक्शंस पास करने होंगे, राइट? सो सैनिक स्कूल 6th एंड 9th के लिए हर एक सब्जेक्ट के लिए आपको 25% मिनिमम स्कोर करना है एंड एग्रीगेट 40%. एंड फॉर RMS यू हैव टू स्कोर 35% इन इंग्लिश, 40% इन इंटेलिजेंस and 40% maths, GK and current affairs 40%. And for RMS Sainik School, again 50-50% beta, right? And dekho, most important,
पासिंग द पेपर या पासिंग द सेक्शन डज नॉट मीन कि फाइनल मेरिट बन गई है, ये इंडिविजुअल सेक्शन को क्लियर करने के लिए आपको मैंने आइडिया दिया है. फाइनल सिलेक्शन डिपेंड्स ऑन फाइनल मेरिट. क्लियर? नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. अब देखिए बेटा, जो ऑल इंडिया सैनिक स्कूल एंट्रेंस एग्जामिनेशन है, इट इज ओएमआर बेस्ड एग्जामिनेशन, जहां पर आपको पेन का यूज करना है टू गिव अप योर आंसर्स. ये रही आपके सामने एक सैंपल ओएमआर शीट. यहां पर कुछ कॉलम्स हैं आपके सामने वेयर यू हैव टू राइट योर डिटेल्स, एंड कुछ पार्ट है इसमें वेयर यू हैव टू डार्कन द सर्कल्स अपनी डिटेल्स देने के लिए. फर्स्ट ऑफ ऑल ध्यान में रखना है कि आपको ब्लू या ब्लैक पेन ही यूज करना है आंसर्स के लिए. डोंट यूज एनी अदर पेन, डोंट यूज पेंसिल ऑल्सो. ठीक है, जो ये नेम वाला पार्ट है इसमें आपको कैरेक्टर्स राइट करने होते हैं, एंड ये जो सर्कल्स वाला पार्ट है इसको आपको डार्क करना है. सही मार्किंग क्रॉस नहीं लगाना बेटा, राइट का निशान यूज नहीं करना है, और सर्कल्स को आधा अधूरा फिल नहीं करना है. आपके सामने फिगर है क्लियर, और अकॉर्डिंगली आपको सर्कल को फुल डार्क करना है. और कभी भी दो आंसर्स मत देना बेटा एक क्वेश्चन के, इट विल बी ट्रीटेड एज रॉन्ग आंसर. एंड अपनी ओएमआर शीट हर 5 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने के बाद फिल कर देना, सो दैट बाद में कोई गलती की गुंजाइश नहीं रहे. आप सही तरीके से विथ पेशेंस एंड विथ टाइम एट योर हैंड अपनी ओएमआर शीट पर अपनी सारी एंट्रीज कर लें. राइट, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. एंड नाउ अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, कट ऑफ. कुछ स्टूडेंट्स के मैं यहाँ देख रही थी, सम चैट्स वर आल्सो देयर कि मैम कट ऑफ क्या जाता है. बेटा कट ऑफ के लिए यू कैनॉट बी वेरी स्पेसिफिक. कट ऑफ डिपेंड करता है स्टेट वाइज, स्कूल वाइज एंड कैटेगरी वाइज. यहाँ पर 4 कैटेगरीज भी होती है बेटा, SC, ST, जनरल एंड डिफेंस. हर कैटेगरी के लिए कट ऑफ डिफरेंट होता है, हर स्कूल के लिए डिफरेंट होता है, एंड हर स्टेट के लिए डिफरेंट होता है. सो कट ऑफ के लिए बिल्कुल चिंता मत कीजिए, आप अपनी स्टडी कीजिए, गिव योर 100% एंड डू योर बेस्ट. दैट्स व्हाट आई कैन से. ठीक है, डोंट वरी अबाउट कट ऑफ, 100% अपने एफर्ट्स रखिए, डू योर बेस्ट. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. और आपके सामने आपके मिशन को, आपके एम को पूरा करने के लिए, आपके सक्सेस के लिए शौर्य भारत कंधे से कंधा मिलाकर के खड़ा हुआ है. शौर्य भारत के कुछ यूनिक फीचर्स हैं. बहुत से कोर्सेज के लिए इंग्लिश एंड हिंदी मीडियम में, मोर देन 35 कोर्सेज के लिए हम लोग अवेलेबल हैं आपके लिए, लेकर के आए हुए हैं ऑनलाइन डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म. बुक्स प्लेटफॉर्म पर आपको मिलेगा क्या बेटा, कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव ईबुक्स, प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स, लाइव क्लासेस, लाइव एग्जाम्स एंड प्रैक्टिस सेट्स, एंड अबव ऑल डिजिटल मीडियम पर भी पढ़ने के बावजूद यू विल गेट ऑल सॉल्यूशंस टू योर डाउट्स. तो शौर्य भारत ये सभी फीचर्स लेकर के आपके लिए आया है, एंड आई ऑन द बिहाफ ऑफ होल शौर्य भारत फैमिली विश यू ऑल द वेरी बेस्ट. ठीक है, विश यू ऑल द सक्सेस इन लाइफ अहेड. वी विश यू वेरी गुड लक फॉर अ ब्रिलियंट करियर अहेड. थैंक यू सो मच. थैंक यू. अब सुनिए स्टूडेंट्स, सब्जेक्ट रिलेटेड गाइडेंस के लिए लेट अस नाउ कनेक्ट टू Mr. Sanjay Dheru, our expert faculty for maths. Over to you, Sanjay sir. Very good evening to all, and Jai Hind. So students, my name is Sanjay Dheru, faculty of maths and reasoning at Shaurya Bharat. So students, aaj hum seekhenge how to crack Sainik School, Military School and Navodaya Vidyalaya exam. Sabse pehle beta hum class 6 ki baat kar lete hain. Class 6 ke andar hum maximum marks ki baat karte hain mathematics ke andar. तो मैथमेटिक्स का जैसे आपने देखा वेटेज बहुत ज्यादा रहता है आपके एग्जाम के अंदर, तो मैथ्स के हमारे बेटा 50 क्वेश्चंस आते हैं, ईच क्वेश्चन ऑफ 3 मार्क्स, टोटल 150 मार्क्स की हमारे मैथमेटिक्स होती है. टॉकिंग अबाउट रीजनिंग, 25 क्वेश्चन होते हैं बेटा, एक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है, एंड रीजनिंग का पूरा पेपर आपका 50 मार्क्स का होता है. ओके, नाउ वेटेज ऑफ टॉपिक इन क्लास 6. देखो बेटा, क्लास 6 के अंदर अगर हम पैटर्न के अकॉर्डिंग देखें, प्रीवियस 3-4 साल का पैटर्न देखें, तो 38 to 38 अप्रॉक्स क्वेश्चन, ये जो आपने चैप्टर्स दिख रहे हैं ना, मेंसुरेशन, प्रॉफिट एंड लॉस, सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट, यूनिट कन्वर्जन, एलसीएम एससीएफ, रेशियो एंड एवरेज, परसेंटेज नंबर सिस्टम, इन्हीं गिने चुने चैप्टर में से बेटा 32 to 38 क्वेश्चन पूछे गए हैं अकॉर्डिंग टू प्रीवियस 3 to 4 ईयर्स.
तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रह जाते हैं, इन चैप्टर्स का वेटेज बहुत ज्यादा रहता है। इन चैप्टर्स को अच्छे से करना है, करेंगे हम पूरा कोर्स, दो बार रिविजन करेंगे, हर चीज की प्रैक्टिस करेंगे, लेकिन इनके ऊपर हमें ज्यादा फोकस्ड रहना है। नाउ रीजनिंग की बात करें तो क्लास सिक्स के अंदर वर्बल और नॉन वर्बल का बेटा 50-50% वेटेज रहता है, दोनों से इक्वल नंबर ऑफ क्वेश्चन आते हैं। नॉन वर्बल से जो मेनली क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आपके वेन डायग्राम के होते हैं, पेपर कटिंग के होते हैं, वाटर एंड मिरर इमेज होती है, एम्बेडेड फिगर्स होती है। एंड वर्बल की बात की जाए तो बेटा मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं आपके कोडिंग डिकोडिंग से, फिर सीरीज, ब्लड रिलेशन एंड डायरेक्शन, इनके एक एक दो दो क्वेश्चन बेटा हमेशा आते हैं। ये जो चार चैप्टर्स आप वर्बल के अंदर देख रहे हो इनके ऊपर भी आपको फोकस रहना है। अल्फाबेट टेस्ट, बाकी जो रिमेनिंग चैप्टर्स उनसे एक एक क्वेश्चन आते हैं, इनका वेटेज सबसे हाईएस्ट है। नाउ टॉकिंग अबाउट बेटा क्लास नाइन्थ, नाउ वेटेज और मार्क्स के अंदर मैथ्स की बात की जाए तो बेटा मैथ्स के 50 क्वेश्चन आते हैं, एक क्वेश्चन आपके चार नंबर का आता है, हाईएस्ट वेटेज होता है बेटा। पूरा पेपर आपका मैथ्स का 200 नंबर का होता है, रिमेनिंग सब्जेक्ट का 200 नंबर का होता है, इसीलिए मैथ्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है यहाँ पे, एक क्वेश्चन का चार नंबर का वेटेज भी है। और रीजनिंग के अंदर हमारे पास होते हैं बेटा 25 क्वेश्चन, ईच क्वेश्चन ऑफ 2 मार्क्स, मैक्सिमम मार्क्स आपके 50 मार्क्स है। तो अगर क्लास नाइन्थ के अंदर बेटा टॉपिक वाइज हम देखें कि सबसे ज्यादा किन चैप्टर्स का वेटेज रहता है, तो याद रखना बेटा मेंसुरेशन, जिसके अंदर आपका एरिया पैरामीटर, सरफेस एरिया, वॉल्यूम ये कवर करता है। 8-10 क्वेश्चंस अकॉर्डिंग टू 3-4 इयर्स आपके पैटर्न, प्रॉफिट एंड लॉस के 3-4 क्वेश्चंस बेटा, सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट के 3-4, स्टैटिस्टिक्स के 5 क्वेश्चन पक्का है। स्टैट्स के अंदर आपका मीन, मोड, मीडियन कवर हो जाएगा, एक ग्राफ दे दिया जाएगा आपको जिससे रिलेटेड आपके पास 5 क्वेश्चन आएंगे। लीनियर एंड क्वाड्रेटिक इक्वेशन, जिसके अंदर हमने सीखा जो स्प्लिटिंग ऑफ मिडिल टर्म है उससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन आ जाते हैं बेटा। लीनियर इक्वेशन के अंदर एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करने वाले क्वेश्चन 6-7 क्वेश्चन, ज्योमेट्री एंड कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के कंबाइन दोनों चैप्टर से मिलाते 6-7 क्वेश्चन, देन टाइम एंड वर्क, एलसीएम, एसएफ के आपके 4-5 क्वेश्चन आते हैं, तो इनका वेटेज सबसे हाईएस्ट रहता है। नाउ रीजनिंग की बात करें बेटा क्लास नाइन्थ के अंदर, तो रीजनिंग के अंदर आपके वर्बल का वेटेज सबसे ज्यादा है, नॉन वर्बल के 3-4 क्वेश्चन आते हैं, वो जो मैंने चैप्टर के नाम लिखे हैं वेन डायग्राम, मिसिंग कैरेक्टर वाले क्वेश्चन, जिसके अंदर आपको चार एक इमेज दे रखी होगी जिसमें 3 नंबर होंगे, 1 नंबर मिसिंग होगी, एम्बेडेड फिगर और सीरीज नॉन वर्बल, इन्हीं से क्वेश्चन आते हैं। हाईएस्ट वेटेज इसके अंदर जो रखते हैं वो रखती है बेटा वर्बल रीजनिंग, जिसके अंदर आपके पास आया था डायरेक्शन सेंस, सीरीज स्ट्रेस, कोडिंग डीकोडिंग, रैंकिंग और सीरीज इन वर्बल, जो क्वेश्चन हमने क्लास में किए सेम चीज के ऊपर बेस पूरा का पूरा आपका पेपर भी आता है, ठीक है। तो 60-70% वेटेज इसका रहता हमारे पास इसमें वर्बल रीजनिंग का। अब अप्रोच कैसे करना है बेटा, क्लास सिक्स के अंदर बात की जाए तो मैथ्स के अंदर जब हम अप्रोच करें तो 6 और 9 में दोनों की अप्रोच की बात करता है बेटा, हम एग्जाम में एक फ्लो के अंदर चलते हैं। जैसे मैंने आपको बताया है कि जैसे एग्जाम में फ्लो में करते करते एक क्वेश्चन आपका ऐसा आता है जो फ्लो को तोड़ देता है, तो कभी भी उस क्वेश्चन के ऊपर हमें ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है। स्टार्टिंग आपको करनी है बेटा छोटे छोटे चैप्टर, जैसे हमारे पास होगा यूनिट कन्वर्जन का चैप्टर हो गया आपके पास, रोमन नंबर का चैप्टर हो गया, रोमन नंबर का क्वेश्चन आ गया आपके पास, परसेंटेज का आ गया, तो आपको स्टार्टिंग इन चैप्टर से करनी है। और रीजनिंग के अंदर मैं कहूंगा हमें स्टार्टिंग करनी चाहिए नॉन वर्बल रीजनिंग से, क्योंकि फिगर हमारे सामने होता है, आंसर हमें ढूंढना होता है, इस पर टाइम वेस्ट भी नहीं होता। तो रीजनिंग के अंदर जब हम अप्रोच करते हैं, चाहे वो क्लास सिक्स हो या क्लास नाइन्थ हो, हमेशा नॉन वर्बल रीजनिंग के साथ अप्रोच करना चाहिए, ठीक है। जब क्लास नाइन्थ की बात करते हैं तो बेटा आपको जो अप्रोच रहेगा, सबसे पहले स्टैट्स कीजिए, क्योंकि स्टैट्स के अंदर आपको डेटा पूरा दे रखा है, आपको सिर्फ फॉर्मूला लगाना है। तो जब पेपर स्टार्ट करते हो तो स्टैट्स के आप 5 क्वेश्चन किए आपने और 5 सामने आ गए, क्यों? क्योंकि सब कुछ फॉर्मूले के ऊपर बेस्ड होता है, तो उससे आपका कॉन्फिडेंस भी बूस्ट होता है बेटा कि मैंने स्टार्टिंग के 5 क्वेश्चन ऑन द ट्रॉट एकदम कंटिन्यू सही किए हैं। फिर उसके बाद आप नंबर सिस्टम के क्वेश्चन कर सकते हो, परसेंटेज के क्वेश्चन कर सकते हो, अगेन नॉन वर्बल रीजनिंग के अंदर आपको पहले क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना चाहिए, किसी क्वेश्चन पे ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना। एक क्वेश्चन ट्राई कर रहे हो बेटा, एक बार करो, नहीं हुआ गिव इट अ सेकंड ट्राई, नहीं हो रहा स्किप कर दो, पहले पूरा पेपर करना है, नहीं हुआ पूरा पेपर कंप्लीट हो जाए उसके बाद आपको वापस उस क्वेश्चन पे आना है जिस क्वेश्चन पे आप अटक गए हो। अब नेगेटिव मार्किंग हमारा है ही नहीं, अब आप उसको ट्राई कीजिए, हुआ तो बढ़िया वरना कहीं पे भी टिक कर सकते हो, लेकिन उसके ऊपर टाइम वेस्ट नहीं करना बेटा। हमारा पैटर्न ही जो एग्जामिनर होता है वो सेट इस तरीके से करता है, एक या दो क्वेश्चन बीच में जो ऐसे आएंगे जहां पे आप अपना टाइम वेस्ट कर दोगे, और टाइम हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। नाउ टाइम मैनेजमेंट की बात करते हैं, तो अगर मैथ्स के अंदर बात की जाए तो बेटा मैक्सिमम आपको जो टाइम वेस्ट या टाइम यूज करना है हमें, वो बेटा 90 सेकंड्स का यूज करना है। अब 90 सेकंड्स का मतलब ये नहीं है कि आप बार बार देख रहे हो कि 90 सेकंड हुए या नहीं हुए, ऑन एन एवरेज बात है। जैसे मैंने आपको बताया जब आप रोमन नंबर्स, कन्वर्जन और यूनिट्स और को सॉल्व करोगे तो वो क्वेश्चन बेटा 5-10 सेकंड्स में हो जाएंगे, कुछ क्वेश्चंस होंगे जो 1-2 मिनट्स तक ले सकते हैं, तो हमें ऑन एन एवरेज देखना है कि हमें 90 सेकंड्स ही देने हैं। अब ये नहीं कि आप एग्जाम में टाइम्स को देखो, टाइम को नहीं बेटा, एग्जाम से पहले आपको पूरा का पूरा पेपर का प्रैक्टिस करना पड़ेगा।
या पूरा का पूरा पेपर कितने टाइम में सॉल्व कर पा रहे हो, तो उसके लिए आपको कम से कम 5 से 10 मॉक टेस्ट या 15 मॉक टेस्ट देने पड़ेंगे जिसके अंदर कंप्लीट पेपर हो, ताकि आप 10 पेपर दे दोगे ना बेटा मॉक टेस्ट, तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ मेरे को इस क्वेश्चन के ऊपर इतना टाइम लग रहा है, इस जीके के पोर्शन पे इतना टाइम, मैथ्स के पोर्शन पे इतना टाइम। तो ये ऑन एन एवरेज टाइमिंग दे रखा है। नॉन वर्बल रीजनिंग के अंदर मैक्सिमम बेटा 30 सेकंड, मैक्सिमम बोल रहा हूँ, 30 सेकंड के ऊपर एवरेज टाइम देना ही नहीं है। और जब हम वर्बल रीजनिंग की बात करेंगे तो 1 मिनट मैक्स, जैसे मैम ने कहा कि पर क्वेश्चन आपको 1 मिनट मिलता है। ओके, अब टाइप्स ऑफ क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, जैसे आप देख रहे हो बेटा 875 को रोमन नंबर्स में क्या कहते हैं, 5 मीटर को डेसीमीटर में कन्वर्ट करना, देन आप नेक्स्ट जो क्वेश्चन देख रहे हो पर्सन ट्रेवल्स फ्रॉम दिल्ली टू आगरा, उसकी स्पीड दे रखी है। अब ये चीज हमने पढ़ रखी है बेटा, जब डिस्टेंस कॉन्स्टेंट होता है तो एवरेज स्पीड का मैंने आपको फॉर्मूला डेराइव करके बताया था, डायरेक्ट फॉर्मूले के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है। तो ये जो सारे क्वेश्चन है बेटा, ये सारा का सारा कॉन्टेंट आपको शौर्य भारत ऐप पे मिल जाएगा। आप बिलीव कीजिए आपके पेपर के अंदर जो भी चीज आ रही है बेटा, हमारे जो शौर्य भारत ऐप है उसके कंटेंट के बाहर कुछ भी नहीं जाएगा, सारी की सारी चीजें हमारे कंटेंट के अंदर है। आपको और अच्छे से प्रैक्टिस करनी है तो अभी डेली टेस्ट का ऑप्शन अवेलेबल हुआ है बेटा, वो प्योरली आपके एग्जाम के पैटर्न के ऊपर बेस्ड बनाया गया है। उसके अंदर जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो एग्जाम में आपके जैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, उससे सिमिलरिटी रखते हैं। मैं आपसे यही कहूंगा आप डेली टेस्ट को लीजिए, आप उनको प्रैक्टिस कीजिए, कोई भी डाउट आप मेरे से क्लास में भी पूछ सकते हो और आप डाउट बॉक्स में भी भेज सकते हो। So that's all students. Jai Hind. Thank you so much, Sanjay sir. I hope aapki able guidance bachchon ko bahut useful prove hogi. Now for subject related guidance of GK, General Knowledge and General Science, let us now connect to our subject expert, Dr. Jyoti Gor. Over to you, Jyoti ma'am. Thank you, ma'am. Good evening, everyone. My name is Dr. Jyoti Gor. I'm faculty of GK and Science at Shaurya Bharat. Now let's have a brief discussion on how to crack Sainik School exam, and we're going to start with Sainik School Class 6 and as well as Military School Class 6. So Sainik School, Military School Class 6 का जो GK का portion है, हम उसको further 3 sections के अंदर divide करेंगे, that is General Knowledge, General Science and Miscellaneous. तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं General Knowledge की। तो हमारे पेपर में सबसे ज्यादा जो contribution रहता है वो इसी section का रहता है, जिसमें जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मेनली हिस्ट्री से, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, सोलर सिस्टम, इंडियन डिफेंस, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, स्पोर्ट्स एंड गेम और वर्ल्ड ज्योग्राफी से पूछे जाते हैं। इफ यू टॉक अबाउट द वेटेज इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ क्वेश्चंस, तो 25 में से अराउंड 15-18 क्वेश्चंस जो है वो इसी सेक्शन से पूछे जाते हैं। अगर हम यहाँ पर क्वेश्चन को देखेंगे, क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं, उनका लेवल क्या रहता है, तो क्वेश्चन काफी सिंपल होते हैं, बहुत स्ट्रेट होते हैं और हम लोग उनको डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं, उनको आंसर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इफ यू लुक एट दिस क्वेश्चन, तो यहाँ पे पूछा गया है फ्रॉम विच मॉन्यूमेंट डिड इंडिया अडॉप्ट इट्स नेशनल एम्बलम। अब जब भी हम नेशनल एम्बलम के बारे में सुनते हैं, हमारे दिमाग में सबसे पहले क्लिक होता है लायन कैपिटल ऑफ अशोका, जो कि हम लोगों ने सारनाथ से अडॉप्ट किया है। तो इसी तरह के क्वेश्चन होते हैं जिनको हम लोग डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं, आंसर कर सकते हैं, बट फिर भी हमें एक बार क्वेश्चन को भी बहुत अच्छी तरह से पढ़ना है और चारों जो ऑप्शन है उनको ध्यान से देखकर फिर क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जनरल साइंस के अंदर। तो जनरल साइंस के अंदर बच्चा जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो ह्यूमन सिस्टम, डिजीजेस, प्लांट एंड एनिमल, न्यूट्रिशन और एनर्जी रिसोर्सेज से पूछे जाते हैं। अगर इसमें हम लोग क्वेश्चन का वेटेज देखें तो अराउंड 5-7 क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाएंगे, और यहाँ पर भी क्वेश्चन का जो लेवल रहता है वो बहुत सिंपल और इजी रहता है। फॉर एग्जांपल ये आपका एक प्रीवियस ईयर का ही क्वेश्चन यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ आपको, एनी साउंड लाउडर देन 90 डेसिबल कैन कॉज। अब जहां यहाँ साउंड की बात हो रही है और वो भी एक लाउड साउंड की बात हो रही है, तो वो वैसे तो हमारी बॉडी में बहुत सारी चीजों को खराब करेगा, लेकिन उसका सबसे पहला असर जो पड़ता है वो हमारी हियरिंग कैपेसिटी पे पड़ता है। तो यहाँ पर इसका सीधा सीधा आंसर जो है वो लॉस ऑफ हियरिंग निकल जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस जो है वो साइंस से या जनरल साइंस से पूछे जाते हैं। नाउ मूविंग टुवर्ड्स मिसलेनियस। अब मिसलेनियस वाला जो पार्ट होता है ये बस थोड़ा सा ट्रिकी होता है, क्योंकि इसके अंदर जो क्वेश्चन है वो अवार्ड बुक्स, इंपॉर्टेंट डेज, आर्ट एंड कल्चर, वर्ल्ड सुपरलेटिव, जैसे कि लॉन्गेस्ट, लार्जेस्ट, स्मॉलेस्ट रिवर, माउंटेन, कोई एरिया, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाते हैं। अगर हम इनका कॉन्ट्रीब्यूशन देखें इस पार्ट का, तो बहुत ही कम, यानी कि सिर्फ 2-3 क्वेश्चन ही ऐसे होते हैं जो इस सेक्शन से हमारे पास में आते हैं। एंड अगेन क्वेश्चन बहुत सिंपल होगा, बट
जो क्वेश्चन होता है वो उसको, क्योंकि वो मिसलेनियस है, कहीं से भी पूछा जा सकता है, तो हमको उसको बहुत ध्यान से पढ़ना पड़ेगा और आंसर करना पड़ेगा. जैसे फॉर एग्जाम्पल लुक एट दिस क्वेश्चन, नो विच ऑफ द फॉलोइंग कंपनी डज नॉट सेल मोबाइल. तो हमें पता है एप्पल तो 110% जो है वो मोबाइल को सेल करता ही करता है, हम सब आईफोन के बारे में जानते हैं. बट वॉट अबाउट एचपी एंड सोनी? तो एचपी और सोनी के बारे में क्योंकि हम लोगों ने सुना नहीं है, उनके कभी मोबाइल ऐसे कहीं पर भी देखे नहीं है या उनके बारे में हम लोग जानते नहीं है, तो यहाँ पर हमको थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है. बट अगर हम बीएसएनएल की बात करें तो वो एक टेलीकम्युनिकेशन सर्विस प्रोवाइडर है जो कि मोबाइल सिम जो है उनको बेचते हैं. तो यहाँ पे हमारा जो आंसर होगा वो बीएसएनएल होगा, क्योंकि एचपी कंपनी और सोनी कंपनी दोनों ही मोबाइल जो है वो बनाती है. तो क्वेश्चन बहुत सिंपल है, मिसलेनियस से भी क्वेश्चन बहुत सिंपल आते हैं, स्ट्रेट आते हैं, बट यहाँ पे आपको थोड़ा सा टाइम जो है वो देना पड़ेगा. अब एक और चीज है जो कि हम क्वेश्चंस में भी देखते हैं, कई सारे बच्चे लाइव क्लास में पूछते हैं कि मैम जीके तब तो ठीक है, व्हाट अबाउट करंट अफेयर? तो करंट अफेयर भी बेटा हमेशा जीके के कॉन्टेक्स्ट में ही पूछा जाता है. फॉर एग्जाम्पल हमसे स्पोर्ट्स एंड गेम्स में अभी कोई ओलंपिक का क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि रिसेंटली ओलंपिक्स हुए हैं. उसके अलावा हमसे यूनाइटेड नेशन के बारे में पूछा जा सकता है कि अभी करंटली उनके वहां पे जो जनरल सेक्रेटरी है वो कौन से हैं, हमारे वाइस प्रेसिडेंट कौन है. तो यही मेजर टॉपिक रहते हैं और इन्हीं के कॉन्टेक्स्ट में जो करंट अफेयर्स है वो पूछे जाते हैं. तो ये सब चीजें तो हम लोग अपनी डेली क्लास के अंदर भी डिस्कस करते हैं. तो ऐसा नहीं है कि बहुत मुश्किल कोई करंट अफेयर जो है वो हम लोगों को पढ़ने पड़ेंगे या करने पड़ेंगे. नाउ मूविंग टू द सैनिक स्कूल क्लास 9th. सो सैनिक स्कूल 9th की जब बात आती है तो यहाँ पे हमारे पास में सब्जेक्ट है जनरल साइंस. अब जनरल साइंस को हम लोग फर्दर 3 सेक्शन के अंदर डिवाइड करते हैं, दैट इज बायोलॉजी, केमिस्ट्री एंड फिजिक्स. सबसे पहले अगर हम बायोलॉजी की बात करें तो बायोलॉजी में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं पिछले कुछ सालों के अंदर वो सेल, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, प्लांट एंड एनिमल, देयर बायोडाइवर्सिटी, देयर कंजर्वेशन और पोल्यूशन, इन्हीं टॉपिक से पूछे गए हैं. और बायोलॉजी के सेक्शन का सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन होता है क्वेश्चन पेपर के अंदर. दैट मीन्स 25 में से 9 से 10 सवाल जो होते हैं वो शॉर्ट शॉर्ट बायोलॉजी से पूछे जाते हैं. अब यहाँ पर भी अगर क्वेश्चन के लेवल को देखें तो लेवल काफी सिंपल, बहुत ईजी रहता है, आप उसको पढ़ के बहुत ईजिली कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे क्वेश्चन है, मैंने आपके पुराने कुछ पेपर्स में से लिया है, राइजोबियम बैक्टीरिया, इट हेल्प इन डाइजेशन, इट हेल्प इन नाइट्रोजन फिक्सेशन, कॉज डिजीजेस और ऑल ऑफ द अबव. अब राइजोबियम हम लोगों ने इतनी बार पढ़ा है और हमको पता है कि राइजोबियम जो है वो हमेशा नाइट्रोजन फिक्सेशन के अंदर मदद करता है. तो यहाँ पर भी इसका शॉर्ट शॉर्ट आंसर जो है वो यहाँ पर हमको मिल जाता है. अब क्योंकि बायोलॉजी ईजी भी है, बहुत ज्यादा क्वेश्चन भी यहाँ पर पूछे जाते हैं, तो इट इज एडवाइजेबल कि आप पेपर को अटेम्प्ट करते समय सबसे पहले बायोलॉजी के जो क्वेश्चन है उनको कीजिए, ताकि नेक्स्ट केमिस्ट्री और फिजिक्स को करने के लिए आपके पास में काफी सारा जो टाइम है वो स्पेयर में रहेगा. नेक्स्ट स्लाइड. नाउ कमिंग टू द केमिस्ट्री पार्ट. नाउ केमिस्ट्री में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं कंबशन, केमिकल इफेक्ट, फाइबर एंड प्लास्टिक, मेटल एंड नॉन मेटल, इन सब टॉपिक से. इनका जो कॉन्ट्रीब्यूशन रहता है वो अराउंड 7 to 8 क्वेश्चन रहता है. और यहाँ पर भी जो क्वेश्चन जो होते हैं वो ईजी होते हैं बट थोड़े से लेंदी होते हैं. तो यहाँ पर हमको क्वेश्चन को बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, ऑप्शंस को बहुत अच्छी तरह से पढ़ना पड़ेगा और फिर आंसर करना पड़ेगा. फॉर एग्जाम्पल ये क्वेश्चन देखिए, विच ऑफ द फॉलोइंग ग्रुप कंटेन ऑल सिंथेटिक सब्सटेंसेस. तो हमारे पास में सिंथेटिक सब्सटेंस ही दो है, एक फाइबर और दूसरा प्लास्टिक. तो अब जब हम इसके ऑप्शन को देखते हैं तो यहाँ पर एक एक ऑप्शन में हमारे पास में मल्टीपल वर्ड है, तो इनको सबको हमको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा. और इसीलिए हम लोग ऑप्शन ए, सी और डी देखते हैं. तो वहां पे हमारे पास में वूल है, कॉटन है और सिल्क है जो कि नेचुरल फाइबर है. तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा बिकॉज इट हैज पीवीसी, पॉलीथीन एंड बैकेलाइट जो कि सिंथेटिक प्लास्टिक है. तो इसी तरह से क्वेश्चन बहुत ईजी है बट क्योंकि थोड़ा सा लेंदी है आपको यहाँ पर टाइम ज्यादा देना पड़ेगा एज कम्पेयर टू बायोलॉजी. नेक्स्ट प्लीज. नाउ कमिंग टू दी फिजिक्स सेक्शन. तो फिजिक्स में जो क्वेश्चन होते हैं वो होते हैं फोर्स, फ्रिक्शन, प्रेशर, लाइट और साउंड से. अगर क्वेश्चन के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो 7 to 8 क्वेश्चन यहाँ से भी पूछे जाते हैं. अब फिजिक्स में हमारे लिए पॉजिटिव चीज क्या है कि न्यूमेरिकल्स नहीं है, कोई भी कैलकुलेशन नहीं है, बट जो क्वेश्चन होते हैं वो थोड़े से ट्रिकी होते हैं. फॉर एग्जाम्पल ये क्वेश्चन देखिए, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन ऑलवेज एक्ट ऑन मूविंग ऑब्जेक्ट एंड इट डायरेक्शन शैल बी on any direction, along the direction of motion, perpendicular to the direction of motion or opposite to the direction of motion. अब हमें पता होना चाहिए कि force of friction जो है वो हमेशा movement को oppose करता है.
तो ये हमेशा ऑपोजिट डायरेक्शन में लगेगा, तो इसका ऑप्शन सीधा सीधा हमारा जो डी है वो करेक्ट हो जाएगा। तो इजी है, बट जैसे मैंने आपको बोला कि थोड़ा सा ट्रिकी है, थोड़ा सा सोच के बहुत समझ के हम लोगों को इसका आंसर देना पड़ेगा। नेक्स्ट प्लीज। नाउ कमिंग टू द टिप्स एंड ट्रिक्स। तो अभी तक हम लोगों ने जितने भी क्वेश्चन देखे वो सारे के सारे क्वेश्चंस आपके पुराने पेपर से ही लिए गए हैं, और हमने देखा कि काफी सिंपल और इजी क्वेश्चंस जो है वो आते हैं, हम बहुत जल्दी और गिवन जो हमारी एक प्रिसेप्ट टाइम है उसके अंदर हम उनको इजीली कर सकते हैं। बट कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनको हमको ऐसा लगता है कि थोड़ा सा हमको कंफ्यूज कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये क्वेश्चन है जो कि सैनिक स्कूल 9th के पेपर में पूछा गया है। द क्वेश्चन इज द प्लेसेस मेंट फॉर कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी इन देयर नेचुरल हैबिटेट आर। और हम क्वेश्चन को पढ़ने के साथ ही सेंचुरी या नेशनल पार्क के ऊपर टिक लगा देते हैं और हमारा क्वेश्चन जो है वो गलत हो जाता है, क्योंकि हम इसके नीचे दिए हुए जो कोड्स हैं उनको नहीं पढ़ते। दूसरी बात, जब भी हम कंजर्वेशन पढ़ लेंगे, बायोडाइवर्सिटी पढ़ लेंगे, तो हमें लगेगा जूलॉजिकल गार्डन, बॉटनिकल गार्डन भी तो इसी से सबसे जुड़े हुए हैं। लेकिन यहाँ पर क्योंकि कंजर्वेशन की बात हो रही है, तो जूलॉजिकल और बॉटनिकल गार्डन आर नॉट देयर फॉर कंजर्वेशन। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा सेंचुरी और नेशनल पार्क। तो इसके हिसाब से हमें वो कोड सेलेक्ट करना पड़ेगा, दैट इज सी, जिसमें थर्ड और फोर्थ दोनों लगा है। तो इस तरह के भी क्वेश्चन आते हैं जो कि हमें आते होते हैं, बहुत ईजी भी हैं, लेकिन क्योंकि थोड़े से ट्रिकी है, कंफ्यूजिंग है, तो या तो हम उन्हें छोड़ देते हैं या फिर हमें गलत कर देते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस को दो बार पढ़िए, ऑप्शन को बहुत अच्छी तरह से पढ़िए और देखिए कि क्या वहां पे कोई स्पेशल कोड दिया हुआ है या नहीं, अगर आपके पास में मल्टीपल आंसर है तो। तो ये हमारी तरफ से टिप और ट्रिक है इनको सॉल्व करने की। तो बच्चों, हम लोगों ने ये देखा कि जो क्वेश्चंस हैं, अगर हम सैनिक स्कूल की बात करें, मिलिट्री स्कूल की बात करें या सैनिक स्कूल 9th क्लास की बात करें, तो क्वेश्चंस बहुत इजी हैं, बहुत स्ट्रेट हैं, बट हमें उनको बहुत ध्यान से पढ़ना है, उनके ऑप्शन को बहुत ध्यान से देखना है और हम उनको बहुत इजीली सॉल्व कर पाएंगे और जो हमारा गोल है वो अचीव कर पाएंगे। सो दैट वॉज ऑल फ्रॉम माई साइड, थैंक यू सो मच। तो बच्चा लोग, गुड लक फॉर योर एग्जाम, जस्ट कीप बिलीविंग योर सेल्फ एंड यू विल श्योरली अचीव ईच ऑफ योर गोल। थैंक यू सो मच। Over to you, Megha ma'am. Hello everyone, good evening. My name is Kusha Vasudev and I'm English faculty at Shaurya Bharat. So, ek mahine baad hamara exam hai. So, let me just brief you about the English section here. Next slide. So, when we talk about our English section, agar hum uska bifurcation dekhe, to hamare exam point of view se hume four sections ya four topics cover karne. Dekhe, sabse pehle grammar. In grammar, we need to cover topics like noun, pronoun, article, preposition, conjunction, etc. अगर हम बात करें vocabulary की, जो कि हमारा next section है, उसमें हमें cover करने हैं antonym, synonym, one word substitution. Then we have our comprehension, that is passage. And after that, we have a few miscellaneous topics. और miscellaneous topics में हमें मिल सकता है correct spellings, ठीक है? Spellings हमें correct करनी पड़ेगी, बतानी पड़ेगी कौन सी spelling right है. Ordering of sentences या फिर confusing words. Next slide please. So अगर हम बात करें subject weightage की, कि हमें कौन से section से कितने questions मिलते हैं, so we have one question of passage जिसमें हमारे 5 questions पूछे जाते हैं. Then after that we have 10 questions of grammar, 2 questions of antonyms, 2 question of synonym, 3 question of jumble sentences, 1 question of question tag, and 2 questions of one word substitution. तो ये रहता है हमारा बेसिक स्ट्रक्चर, राइट? हमारे पास टोटल 25 क्वेश्चंस होते हैं, राइट? और एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है, तो इन ऑल द एंटायर सेक्शन इज ऑफ 50 मार्क्स, और यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है ना, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो हम इजीली सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है? सो दिस इज आवर बेसिक स्ट्रक्चर। अब देखिए, इसमें थोड़े बहुत चेंजेस हो सकते हैं कि आपको क्या कर दिया जाए, ग्रामर सेक्शन से हो सकता है थोड़ा क्वेश्चन कम दे दिया जाए और आपको मिसलेनियस क्वेश्चंस ऐड कर दिया जाए। मिसलेनियस में जैसे आएगा नाउन के सिंगुलर प्लूरल पूछ लेंगे आपसे, है ना, या फिर आपसे पूछ लिया जाएगा, आप कह लीजिए क्वेश्चन टैग पे, तो क्वेश्चन हमारे बन ही जाते हैं, उस तरीके के क्वेश्चन पूछ लेंगे, सिंगुलर प्लूरल ऑफ ग्रामर, जेंडर बेस्ड क्वेश्चन पूछ लेंगे। तो ये सब थोड़े बहुत चेंजेस रहते हैं हमारे स्ट्रक्चर में, बाकी दिस इज आवर बेसिक स्ट्रक्चर। अभी हम देख लेते हैं कौन से सेक्शन से हमें किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर हम बात करें, देखिए ग्रामर टाइप क्वेश्चन पे,
तो देखिए हमारे पास कैसे क्वेश्चन है, ज्यादातर क्वेश्चन जो हमें मिलते हैं वो होते हैं फिल इन द ब्लैंक्स में, ठीक है। तो फिल इन द ब्लैंक फॉर्मेट हमें मिलेगा, हम आराम से क्वेश्चन रीड कर सकते हैं। और देखिए ऑप्शन अपने सामने है, चलिए कुछ क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, मीना हैज फाइव, राइट। अब फाइव है, चलिए चेक करते हैं ऑप्शन में क्या सही हो सकता है। हाँ, तो आप सभी ने आंसर भी देना स्टार्ट कर दिया, वेरी राइट। पहला देखिए क्या दिया हुआ है, काउ, राइट। अब पांच है तो काउज होना चाहिए, फिर है शीप, फिर है लायन, फिर है डॉग। ये सभी नाउन हमें दिख रहे हैं कैसे, सिंगुलर है, राइट। बट अगर हमने थोड़ा सा पढ़ा है, हमें बेसिक नॉलेज है, तो हमें पता है कि शीप का सिंगुलर एंड प्लूरल फॉर्मेशन सेम होता है, राइट। तो यहाँ पे काउ, लायन एंड डॉग तो नहीं चलेगा, बिकॉज वी हैव फाइव, राइट। सो फाइव, शीप शुड बी द राइट आंसर, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शी डज नॉट लव हस्बैंड, अब वो नहीं पसंद करती है किसको, अपने हस्बैंड को। सो वी नो ओवर हियर कि हमें एक पजेसिव वर्ड यहाँ पे चाहिए, राइट। सो अभी देखिए हमारे पास एक नाउन है, बाद में हस्बैंड, इट इज अ कॉमन नाउन, राइट। तो हमें क्या चाहिए होगा, यहाँ पे पजेसिव एडजेक्टिव चाहिए। हिज देखिए, हिज नहीं आ सकता बिकॉज इट इज पजेसिव एडजेक्टिव फॉर अ मेल, राइट। हर, हर बिल्कुल पजेसिव एडजेक्टिव यहाँ पे आ सकता है, इट्स नहीं होगा और देयर नहीं हो सकता क्योंकि शी तो एक सिंगुलर सब्जेक्ट है। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर जैसा कि सब आप दे रहे हैं बनेगा हर, ऑलराइट। ओके, नेक्स्ट देखिए, दे डैश शुड टेक द कार, अब हमें पता चल रहा है कि हमारे पास ऑप्शन में है रिफ्लेक्सिव, राइट। तो हमें यहाँ पे इनमें से एक ऑप्शन सही चूज करना होगा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का। अभी देखिए होता क्या है, हमें पता है दे के लिए जो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है वो है देमसेल्व्स, राइट। बट जब हम ऑप्शन पढ़ने लगते हैं, हम पहला ऑप्शन देखते हैं देमसेल्व्स और हमें क्लिक कर गया कि दे है, तो देमसेल्व्स से रिलेटेड कुछ ऐसा होगा और हम गलती कर सकते हैं और ऑप्शन नंबर ए मार्क कर सकते हैं, राइट। बट ध्यान से देखिएगा बाकी के सारे ऑप्शंस क्या कह रहे हैं, themselves, himself, ourselves and themselves। तो याद रखिए क्या, they is a plural subject, इसका जब reflexive pronoun बनता है हम बनाते हैं self करके, नहीं selves, themselves होगा। तो यहाँ पे राइट आंसर विल बी ऑप्शन नंबर डी, themselves। तो ऐसे कुछ क्वेश्चंस हमें थोड़ा बहुत कंफ्यूज कर सकते हैं, या हो सकता है अगर हम जल्दबाजी में हो तो ऑप्शन पूरे पड़ेगी ना और एक देखा और फर्स्ट हमने राइट मार्क कर दिया। तो सारे ऑप्शन हमें जरूर केयरफुली पढ़ने हैं जब हम ग्रामर सेक्शन सॉल्व कर रहे हैं, ऑलराइट। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। चलिए नेक्स्ट देखते हैं वोकैबुलरी टाइप क्वेश्चंस में हमें कैसे क्वेश्चन मिलते हैं, है ना। ध्यान से देखिए, पहला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है, पहला दिया है दैट विच कैनॉट बी हर्ड। बेसिकली हम क्या बोलना चाह रहे हैं, हम पूछना चाह रहे हैं यहाँ पे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ऐसी चीज जो कि दैट विच कैन बी हर्ड उसे क्या बोलते हैं। जैसे हम नॉर्मली बात भी करते हैं, हम बोलते हैं मैम, यस मैम यू आर ऑडिबल, आप सभी बोलते हैं, राइट। तो यहाँ पे सही ऑप्शन हमें दिख रहा है ऑडिबल। तो इस तरीके से हमें वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी डेली बेसिस पे पढ़ने हैं। उसके बाद देखिए एंटोनिम या सिनोनिम आपसे पूछा जा सकता है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, आप बताइए कि आइडल का क्या है एंटोनिम, सिनोनिम, राइट। तो आइडल का मतलब क्या होता है, लेजी सा, है ना, सुस्त सा। तो पहला ऑप्शन हमें यहाँ पे दिख रहा है सही, वो कब करेंगे हम, जब हमारी वर्ड पावर हम स्ट्रॉन्ग करेंगे, ऑलराइट। तो हमें अपनी वर्ड पावर पे फोकस करना है, डेली रीडिंग हैबिट डेवलप करिए, राइट। उसके बाद देखिए यहाँ पे सही ऑप्शन हमारा लेजी होगा, एंटोनिम पूछते तो हमें यहाँ पे एक्टिव दिख भी रहा था, ओके। चलिए अभी आगे मूव करते हैं और देखते हैं, अगर मिसलेनियस क्वेश्चन आ जाए आपके, ग्रामर क्वेश्चन कम करके अगर आपके मिसलेनियस क्वेश्चन दे दिए जाए तो किस तरीके के क्वेश्चन हमें देखने को मिल सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया है बॉक्सेस इज फॉर बॉक्स, मतलब बॉक्स का प्लूरल हमें दिया हुआ है बॉक्सेस। तो अब बताइए कि ऑक्स का प्लूरल क्या बन जाएगा। अब देखो ऑप्शन देखा और एग्जामिनर ने क्या करा है, यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन ही हमें दे दिया है ऑक्सेस, राइट। और हमें पता है कि जैसे चाइल्ड का प्लूरल बनता है चिल्ड्रन, हम बाद में एस या ईएस नहीं ऐड करते, वैसे ऑक्स का भी जब हम प्लूरल करते हैं तो वो डिफरेंट वे में होता है। कैसे, ऑक्स का प्लूरल होता है ऑक्सन ना कि ऑक्सेस। तो चारों ऑप्शन पढ़ने बहुत ज्यादा जरूरी है, इस तरीके से हमें पेपर बहुत इजी आएगा। बट जल्दबाजी में अगर आप ऑप्शंस नहीं पढ़ेंगे तो हो सकता है कि आप गलती कर दें, तो सारे ऑप्शंस अच्छे से पढ़िए। नेक्स्ट स्लाइड। अब देखिए मेरी तरफ से आपके लिए जो टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जब हम पेपर सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले देखिए पैसेज जो हमारा क्वेश्चन होता है उसमें हमें सबसे ज्यादा रीडिंग रिक्वायर्ड होती है, राइट। और बाकी के जो क्वेश्चन है, जैसे हमने अभी इजीली देखे, हमें सारे फिल इन द ब्लैंक्स पैटर्न में रहते हैं, तो वो क्वेश्चंस हमारे लिए सॉल्व करना इजी हो जाता है, जो रिमेनिंग 20 क्वेश्चंस है। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, आप ट्राई करिए कि आप जो बाकी के 20 क्वेश्चंस हैं वो आप पहले सॉल्व कर लीजिए, पर ऑप्शंस जैसा हमने अभी देखा ध्यान से पढ़ना। अपना टारगेट सेट करिए कि आप 17 to 18 मिनट्स में इन क्वेश्चन को सॉल्व करने में
और फिर आप मूव करें पैसेज पे। और उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अभी से अपनी हैबिट डेवलप करनी पड़ेगी। तो जब भी आप मॉडल पेपर सॉल्व करें, वॉच लेके बैठनी है साथ में, ताकि हमारा ये जो टाइम जोन हमने सेट करा है उसमें हमारी प्रैक्टिस हो जाएगी कि कितने टाइम में हम पेपर सॉल्व या ये 20 क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट स्लाइड। अब देखिये, जब आप लोग क्या करने वाले हैं, जब आप पैसेज बाद में सॉल्व करेंगे और ये सारे 20 क्वेश्चन आप पहले सॉल्व कर लेंगे, तो लास्ट तक आपके पास काफी टाइम होगा। आप 17-18 मिनट में आपके 20 क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, बचा पैसेज, तो आप बिना टाइम की टेंशन लिए आराम से अपना पैसेज पढ़ पाएंगे और अपने आपको टाइम की कोई दिक्कत नहीं होगी, आप उसको कंसंट्रेट होकर आराम से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप मैं आपको देना चाहती हूँ कि एग्जाम में हमारे सैनिक स्कूल 6th में ग्रामर एंड वोकैबुलरी दोनों का बहुत, आप कह लीजिए कि इक्वल कॉम्पोजिशन रहता है, आप कह भी सकते हैं कि वोकैबुलरी का थोड़ा ज्यादा रहता है ना। तो आप सभी सिर्फ ग्रामर पे फोकस नहीं करना, साथ साथ में हमें वोकैबुलरी पे भी फोकस करना है। डेवलप करें डेली रीडिंग हैबिट, अभी से मॉडल पेपर प्रैक्टिस करने सॉल्व कर दीजिए डेली बेसिस पे। वॉच लेके बैठना है, डेली टारगेट सेट करने हैं हमें, ताकि हम लोग एग्जाम तक पूरे तैयार हो जाए और पेपर हमें पता हो हमें किस तरीके से सॉल्व करना है। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। Okay, so this was all on my side. Thank you so much, everyone. Best of luck for your exam. May you achieve victory, because you deserve nothing short of that. Thank you. Thank you. Thank you so much, Kusha ma'am. Thanks for your useful tips. Now, let us connect with our English subject expert, Ms. Lalita Sharma, to know details from her. Over to you, Lalita ma'am. Hello, everyone. This is Lalita Sharma, faculty from the Department of English. First of all, I welcome you on Shaurya Bharat platform, that is one of the leading platform of India in defense careers. So let's have concise discussion for the paper of English for the 9th standard of Sainik School, Military School. So noticeable point is number of questions and its weightage. That is 25 questions and each carries 2 marks with no negative marking. हर क्वेश्चन यहाँ पर 25 जो क्वेश्चन है उसमें हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होगा और टोटली 50 मार्क्स यहाँ पर ये पेपर हमारा इंग्लिश का सेक्शन कंटेन करता है। सो देर इज अ बेनिफिट फॉर यू दैट यू आर एबल टू अटेंड ऑल द क्वेश्चन बिकॉज देर इज नो नेगेटिव मार्किंग। तो आप सारे ही क्वेश्चन अटेंड कर सकते हैं इजीली और आराम से बिल्कुल यहाँ पर। और अगर हम पूरे पेपर को अगर समझते हैं, तो इस पूरे पेपर पर नजर डालें तो एंटायर पेपर इज इन अ कंबाइंड फॉर्म ऑफ ग्रामर एंड वोकैब। व्हेन वी टेक अ ग्लांस ओवर द पेपर्स ऑफ लास्ट फ्यू इयर्स एंड बाइफर्केट दोस, वी गेट द कंप्लीट आइडिया दैट द पेपर कंटेन्स ग्रामर एज वेल एज वोकैब एंड कॉम्प्रिहेंशन मिसलेनियस टॉपिक्स ऑल्सो। ग्रामर में अगर हम बात करते हैं तो हमारे पास नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, एडवर्ब, आर्टिकल्स, preposition, conjunction, tense, passive, narration and subject verb agreement, ye topics hamare ko dekhne ko milte hain. And when we talk about vocab, we have antonyms, synonyms, idiom and phrase, one word substitutions and proverbs. Grammar ka weightage aap yahan par dekh rahe hain 45% ka hai and rest 55% weightage jo hai wo hamara other topics le rahe hain. Passage ki baat kar rahe hain to ye 20% hamara yahan par weightage leta hai. That is, five, यहाँ पर questions जो हैं वो passage से हमारे रहते हैं। Miscellaneous topics पे अगर बात करें तो punctuation और spelling को correct करना, ordering of sentences miscellaneous topics है। इसमें से कभी कुछ point आता है और कभी नहीं भी पूछा जाता है, लेकिन ये यहाँ पर हम कहें तो एक random रहता है कि कभी पूछ भी लेते हैं कभी नहीं भी पूछते हैं, because single question is there from any topic, so we have lots of probabilities to have variations. काफी probabilities रहती है हमारे पास, कभी कोई topic हमारा छूट भी सकता है यहाँ पर question paper में, लेकिन वो यहाँ पर matter नहीं करता है क्योंकि वैसे ही next question हमसे पूछा भी जा सकता है। तो सारे ही topics को लेकर के हमें यहाँ पर prepare रहना है। बात अगर हम यहाँ पर ग्रामर सेक्शन की करते हैं तो ग्रामर सेक्शन में जो हमारे क्वेश्चंस बनते हैं 45% का जो ग्रामर है उसके जो क्वेश्चंस बनते हैं उसके पैटर्न्स हम यहाँ पर देख लेते हैं। टॉपिक्स मैंने आपको डिस्कस कर लिए हैं, यहाँ पर पैटर्न्स यहाँ पर देख लेते हैं। एक तो सेंटेंस कंप्लीशन का आपको यहाँ पर मिलता है क्वेश्चन, जिसमें द प्राइस ऑफ दिस मोबाइल फोन इज हायर देन योर्स, so choose the adjective form of the underlined words from the options given.
यहाँ पर हमें जो ऑप्शंस दिए गए हैं इसमें से हमें करेक्ट आंसर यहाँ पर टिक करना होगा वहां। तो बिल्कुल आपको ग्रामेटिकली साउंड रहना पड़ता है, आपकी प्रैक्टिस में इतनी मजबूती होनी चाहिए कि आप वहां पर जो आपको पूछा गया है उसको आप इमिडिएटली जो जितने ऑप्शंस हैं उसको आप एलिमिनेट करके और करेक्ट आंसर तक क्विकली पहुंचे। तो ये सारा आपका प्रैक्टिस पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा। नेक्स्ट, जो ग्रामर का यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाएगा वो आपको पैटर्न जो हम देख रहे हैं उसमें हमने एक कंजक्शन टॉपिक लेकर के बात की है। इसमें सेंटेंसेस को कंबाइंड करना है, आपको फिलअप फॉर्म पर भी ये टॉपिक मिल सकता है या अदर टॉपिक्स मिल सकते हैं। तो ये एक और पैटर्न हम कह सकते हैं यहाँ पर ग्रामर को पूछने का, दैट इज चूज द करेक्ट कंजक्शन। तो आपको प्रोवाइडेड, वेदर, लेस, अंटिल, ईच एंड एवरी कंजक्शन की पकड़ होनी चाहिए। नेक्स्ट, ग्रामर का जो नेक्स्ट टॉपिक हम यहाँ पर कह दें कि टॉपिक का पैटर्न कह दें यहाँ पर, तो एक एरर पैटर्न हमारे को देखने को मिल रहा है, दैट इज आई एम डूइंग हार्ड वर्क टू गेट टू द कॉलेज ऑफ माय चॉइस, सो आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट पार्ट ऑफ द सेंटेंस। तो एरर का क्वेश्चन इसे कहा जाता है, इसका मेन क्वेश्चन आपका बनेगा कि फाइंड आउट द एरर, एरर पार्ट, तो इनकरेक्ट पार्ट फाइंड आउट करना है। ये पैटर्न ग्रामर के टॉपिक्स को लेकर के आपको दिया जाएगा। तो जितनी आपकी अच्छी प्रैक्टिस रहेगी, जितनी अच्छी पकड़ रहेगी, उतना ही आप वहां पर इसको अप्रोच कर पाएंगे। तो यहाँ जैसे आई एम डूइंग वर्क जो है वो करेक्ट है, लेकिन टू गेट टू द कॉलेज में टू गेट द कॉलेज होना चाहिए। यहाँ पर टू जो प्रेपोजिशन दिया है वो सुपरफ्लुअस है, यहाँ पर इसकी नीड नहीं है। तो ये यहाँ पर प्रेपोजिशनल एरर है। प्रैक्टिस बेसिस आप करेंगे, सारा की सारा ग्रामर का पार्ट अगर आप कहते हैं तो आपका, आपके क्लास में जो टीचर शौर्य भारत प्लेटफॉर्म जो आपको प्रोवाइड नोट्स प्रोवाइड करवाता है, जो भी नोट्स प्रोवाइड करवाता है, आपका जो टीचर आपको प्रोवाइड करवाता है, वही क्राइटेरिया आपको फॉलो करना है। आपको इधर उधर के कंटेंट पर या इधर उधर ज्यादा आपको बुक्स वगैरह में नहीं जाना है। शौर्य भारत ही आपको जो है एक परफेक्ट प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवाता है जहां से आप लिमिटेड और बिल्कुल टारगेट बेसिस स्टडी कर लेते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर ग्रामर के बाद, अगर वोकैब सेक्शन पर बात करें तो आपको जंबल सेंटेंसेस यहाँ पर, जैसे मैंने आप यहाँ पर आपके लिए पैटर्न लिया है, पूरे सेंटेंसेस को 9 पार्ट्स में डिवाइड किया गया है और इससे अकॉर्डिंग टू द सेंटेंस स्ट्रक्चर आपको फॉर्म करना होता है। कैसे सब्जेक्ट है, देन उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आती है, मेन वर्ब आती है, एक ऑब्जेक्ट आता है, देन एडवर्ब्स आते हैं, किस तरीके से ये स्ट्रक्चर फॉलो करता है। तो इसके लिए आपको टेंस के साथ साथ जो अदर पार्ट्स ऑफ स्पीच है उसकी भी पकड़ होनी चाहिए, तब आप एक सेंटेंस को एक मीनिंगफुल फॉर्म में यहाँ पर लेते हैं। जैसे इसका आंसर जाएगा, हम यहाँ पर इसके आंसर की भी बात कर लेते हैं, तो दैट इज इट। फर्स्ट ऑफ ऑल इंट्रोडक्टरी इट पे ले जाकर के हम बात करेंगे, इट हैपेंड, ये हुआ, वर्ब लेकर के बात की, सब्जेक्ट इट आया है, इट हैपेंड, वर्ब की सेकंड फॉर्म, इट हैपेंड। देन उसके बाद यहाँ पर डी जाता हुआ हमारे को दिखता है, इट हैपेंड व्हाइल। देन उसके बाद हम यहाँ पर नाइन्थ नंबर ऑप्शन पे लेकर के चलते हैं, व्हाइल आई वॉज, जबकि मैं था, व्हाइल आई वॉज लिविंग, हेल्पिंग वर्ब के बाद आप यहाँ पर मेन वर्ब की बात कर लेंगे, तो इट हैपेंड, ये हुआ, कब हुआ, व्हाइल आई वॉज लिविंग, अब रह रहा था, तो कहाँ रह रहा था, इन मुंबई, प्लेस को लेकर के बात की। आफ्टर दैट देन फोर्थ नंबर पॉइंट, लास्ट मंथ, दैट इज टाइमिंग। तो पहले आपने क्या लिया, प्लेस लिया, आफ्टर दैट आपने टाइमिंग लिया, एक सेंटेंस स्ट्रक्चर इसका फिक्स रहता है, वो आपको पकड़ में लेना जरूरी होता है, तब आप इस जंबल सेंटेंस पर इजीली अप्रोच कर लेते हैं। नेक्स्ट वी टॉक अबाउट वोकैबुलरी का, यहाँ पर एक और एग्जाम्पल में हमने प्रोवर्ब का लिया है, दैट इज अ लेपर्ड कांट चेंज इट्स स्पॉट्स। एक कोई लेपर्ड जैसा यहाँ पर है कि लेपर्ड अपने स्पॉट्स नहीं बदल सकता है, इसका क्या मतलब होता है कि कोई जो पर्सन होता है वो अपना नेचर नहीं बदल सकता है, जैसा जिस आदमी का नेचर होता है वो वैसा ही रहता है, उसका परफॉर्मेंस हमेशा वैसा ही रहता है, उसे आप बदल नहीं सकते। तो इन दिस वे ये जो प्रोवर्ब है ये आपके कोर्स में है, स्पेलिंग टेस्ट आ सकती है इसी तरीके से, और यहीं पर ही आपको जो है idiom phrases भी और one word भी मिल सकते हैं, and antonyms synonyms are also there. So now next, अगर हम यहाँ पर all over paper की बात कर रहे हैं तो
we have to be in constant habit of reading passages, antonyms, synonyms, idioms, phrases, and proverbs. एक दिन में तैयारी नहीं होती है इन इसके लिए जो रीडिंग स्किल डेवलप की जाती है वो होल टाइम रहती है. आपको डे टू डे इसकी प्रैक्टिस करनी होती है. जो वोकैब है वो आपको डेली डेली प्रैक्टिस में लानी होती है. आपके जो डे टू डे वर्ड्स होते हैं वो उससे रिलेटेड होने चाहिए. रेगुलरिटी होनी चाहिए आपकी. रेगुलरिटी इज द चीफ कंसर्न. क्योंकि एक टीचर जो होता है वो आपको सारे टॉपिक्स को कोरिलेट करके चलता है क्योंकि लैंग्वेज इज कोरिलेटेड. So be regular in class and practice. Teachers जो आपको क्लास के नोट्स बताती है उसमें आप बिल्कुल properly maintain करते हुए चलो. पूरे पेपर को आप शांति से देखें पूरा. जब आपके सामने क्वेश्चन पेपर आए तो उसको बिल्कुल पीसफुली आपको देखना है and attempting the questions first in which we are confident. उन क्वेश्चन को हमें पहले लेना है जिसमें कि आप पूरे तरीके से कॉन्फिडेंट होते हैं. और पीछे के जो 20 क्वेश्चन जो 20 क्वेश्चंस है उनको पहले लेना है क्योंकि आप उस पे कॉन्फिडेंट है. आपको आता है. आपकी प्रैक्टिस अच्छी है. आपकी पकड़ अच्छी है. आपकी अप्रोच अच्छी है. आपकी डे टू डे प्रैक्टिस है उसमें. और उसके बाद के टाइमिंग को आपको पैसेज के लिए रखना है. आपको आराम से पैसेज करना है और जिस जो क्वेश्चन आपको नहीं आ रहे हैं उन पर ज्यादा आपको फोकस नहीं करना है. एक से दो बार देख लें. अगर नहीं आ रहा है तो उसको छोड़ भी दें अगर वो टाइम कंज्यूमिंग है. हालांकि आपके नेगेटिव मार्किंग नहीं है लेकिन फिर भी अगर टाइम कंज्यूमिंग रहता है तो उस क्वेश्चन को जरूर स्किप करें. लास्ट में आप पैसेज देख लें. दैट इज वेरी बेनिफिशियल टू. ओके सो विशिंग यू ऑल द बेस्ट फॉर एग्जाम. एंड यहाँ पर फिर मैं आपको एक कहना चाहूंगी. सो कन्वेइंग थैंक्स आई मस्ट सजेस्ट दैट यू मस्ट स्टे ट्यून्ड विद शौर्य भारत ऐप. क्योंकि शौर्य भारत ऐप जो है वो एक नाइन्थ क्लास के लिए जो एक परफेक्ट डेकोरम होता है एक परफेक्ट क्राइटेरिया होता है जो प्रैक्टिस होती है वो आपको प्रोवाइड करवाता है. जो कि आपको जो अदर एप्स है या आप कहीं और से भी अगर बुक्स वगैरह ले रहे हैं वो आपको वहां पर जो है मिसगाइड कर सकता है. सो बिलीव इन योर सेल्फ एंड डू प्रैक्टिस. थैंक यू. थैंक यू सो मच ललिता मैम. थैंक यू. Now students, let us now connect to our GK and social science expert Chandravir sir. Over to you sir, please take over. Welcome to this Shaurya Bharat webinar on how to crack Sainik school examination. Aap sabhi ka swagat is Shaurya Bharat digital platform par aur Sainik school 9th ke jo aspirants hai unki jo social science. मैं सोशल साइंस पढ़ाता हूं और फैकल्टी हूं यहाँ शौर्य भारत में. तो सोशल साइंस की जो स्कीम है जो फर्स्ट स्लाइड में आप देख पा रहे हैं 25 क्वेश्चंस हैं. ईच क्वेश्चंस कैरीज 2 मार्क्स एंड टोटल 50 मार्क्स. सो दिस इज द सिंपल स्कीम ऑफ दिस सब्जेक्ट सोशल साइंस. बट व्हाट इज द सब्जेक्ट पैटर्न. सो लेट्स टॉक अबाउट द सब्जेक्ट पैटर्न. फर्स्ट हिस्ट्री. अब हिस्ट्री में आपके एंशियंट हिस्ट्री का कोई भी टॉपिक्स मेंशन नहीं है सिलेबस में. मिडिवल हिस्ट्री है जिसमें कुछ सब्जेक्ट कुछ टॉपिक्स हैं रिवोल्ट ऑफ 1857 है एंड रेस्ट पार्ट इज ऑफ वेरी इंपॉर्टेंट मॉडर्न हिस्ट्री. सेकंड ज्योग्राफी. ज्योग्राफिकल प्रोसेसेस है. जितने भी ज्योग्राफिकल प्रोसेसेस होते हैं नेचुरली देन नेचुरल रिसोर्सेज हैं वाटर लैंड दीज ऑल नेचुरल रिसोर्सेज जिनको हम बहुत इंपॉर्टेंट मानते हैं. वाइल्ड लाइफ एनवायरमेंट एंड क्लाइमेट ये सब कुछ ज्योग्राफी में है जो वर्ल्ड ज्योग्राफी माना जाता है. तीसरा जो इंपॉर्टेंट सेक्शन आता है आपका सब्जेक्ट में वह है पॉलिटी. और पॉलिटी में क्या क्या है. इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग द कॉन्स्टिट्यूशन इंपॉर्टेंस ऑफ पार्लियामेंट पार्लियामेंट प्रोसीडिंग्स जितने भी संसद में जो गतिविधियां होती है एक्टिविटीज होती है किस तरह से बिल पास होता है उन सब का क्या क्या मोशंस होते हैं राइट and different tiers of government. Next slide please. Subject weightage. That is very important. Subject weightage में यदि बात करते हैं कि history यहाँ first रहेगी. देखिए history में 40% जो है subject weightage है क्योंकि medieval plus modern मिलकर ये आपका subject weightage 40% आता है. geography आपका 36% होता है and then polity 24%. This is subject weightage. तो इस according ही हमें preparation करना होगा. Next, please. Now, look at the important topics. क्योंकि exam trend था और previous years के जो question paper थे जो हमने देखे थे
उनके अकॉर्डिंग क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है और उन पर हम एम्फेसिस करें और उनके क्वेश्चंस को भी यहाँ पर हम देख लेते हैं जो प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चंस पूछे गए आपके इस 9th एग्जाम्स के पेपर में। हिस्ट्री की बात करते हैं, यदि मॉडर्न हिस्ट्री की जो जिसमें गांधीयन एरा दैट मींस जो गांधी जी से रिलेटेड मूवमेंट थे, गांधी जी ने फ्रीडम मूवमेंट में कहाँ कहाँ पार्टिसिपेट किया, क्या क्या उनके एक्शन थे, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। उनसे क्वेश्चन हर बार एक पूछा जाता है और एक क्वेश्चन उनका आता है, एक क्वेश्चन उनसे रिलेटेड मूवमेंट का आ सकता है। जैसे यहाँ क्वेश्चन आपको दिख रहा है, वेयर डिड गांधी जी लॉन्च द मिल वर्कर्स स्ट्राइक ऑफ 1918, तो क्या आंसर हो सकता है? सिंपल सा आंसर है, दिस इज इन खेड़ा। खेड़ा गुजरात का एक पार्ट, वहां पर गांधी जी ने मिल वर्कर्स स्ट्राइक किया था। तो ऐसे क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं और ये क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम से पूछा हुआ क्वेश्चन है। फ्रीडम फाइटर से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं, भगत सिंह का क्वेश्चन पूछा हुआ है। थर्ड जो इंपॉर्टेंट पार्ट आता है मॉडर्न हिस्ट्री का, वह है क्रोनोलॉजी। क्रोनोलॉजी में क्या है? देखिए, क्रोनोलॉजी मॉडर्न हिस्ट्री के वो जो सारे ईयर्स हैं उसमें किस तरह से कौन कौन सी जो हैपनिंग्स हुई थी, जो घटनाएं होती है, चोरी चोरा कांड, जलियांवाला बाग मैसेकर, इस तरह से नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, क्विट इंडिया मूवमेंट, ये सारे जो क्रोनोलॉजिकली किस तरह से अरेंज्ड हैं, इनको हमें देखना होगा। क्योंकि कई बार ऐसा एक क्वेश्चन आ जाता है जिसमें जो ईयर्स दे रखे होते हैं और उनको मैच करना होता है, तो पैटर्न कैसा भी हो सकता है, हमने अगर क्रोनोलॉजी को बिल्कुल स्ट्रांगली कर लिया है, अब उसके लिए क्या करना है, आपको एक चार्ट बनाना है, चार्ट पे अपनी हैंडराइटिंग में वो ईयर लिखने हैं और अपने आसपास बेडरूम में आप जहां स्टडी करते हैं वहां पर लगाना, ताकि आप बार बार उसको रिवाइज कर सकें शॉर्ट इंटरवल्स में। जितनी बार उसको आप देखेंगे वो ईयर और वो जितनी भी घटनाएं जो भी हैपनिंग्स हुई थी हमारे फ्रीडम मूवमेंट्स के टाइम में, वो आपको इजीली रिवाइज होने के कारण आपकी मेमोरी में रहे और जब भी क्वेश्चन आएगा तो क्विकली आप उसको लिंक कर लेंगे और इजीली वह आपके राइट हो जाएगा, जो थोड़ा इसका टफ पोर्शन होता है मॉडर्न हिस्ट्री का। नेक्स्ट प्लीज। मिडिवल हिस्ट्री, जो हमारा मध्यकाल है, उसमें एक तो मुगल एम्पायर आता है, मुगल एम्पायर, और दूसरा जो इंपॉर्टेंट पार्ट है दिल्ली सल्तनत, और एक और पार्ट है भक्ति एंड सूफी मूवमेंट। तो दिल्ली सल्तनत में भक्ति एंड सूफी मूवमेंट और मुगल्स में भी भक्ति मूवमेंट का काफी कुछ रोल आ जाता है। अब यहाँ एक क्वेश्चन देखते हैं कि मुगल्स के क्वेश्चन किस तरह आते हैं। द एम्परर हु असेंडेड द थ्रोन एट 13 ईयर्स ऑफ एज वॉज एंड द नेम इज, अब यहाँ क्वेश्चंस क्या दिया है कि जब हम लीनियर उसको पढ़ते हैं कि कौन एम्परर रहा, कौन उसका सन था, नेक्स्ट किंग कौन आएगा, इसने अपनी कैपिटल कहाँ रखी, इसने क्या क्या इंपॉर्टेंट आर्किटेक्चर में बनवाया, क्या लिटरेचर था, और हम देखते हैं उस समय पेंटिंग्स कैसी थी, तो मुगल के ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अब हमको करना क्या है, सिंपली एक पेपर पे, चार्ट पेपर पे, फर्स्ट एम्परर का नेम, देन कॉन्ट्रीब्यूशन, चाहे वह आर्किटेक्चर में के एरिया में फील्ड में हो, या फिर वह पेंटिंग्स के फील्ड में हो, या फिर वह कोई इस तरह से कोई इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशन हो, तो हमें उसके जो लीनियज है उसका भी पता रहेगा कि फर्स्ट बाबर था, देन हुमायूं आया, देन बीच में ब्रिकेज हुआ, शेरशाह आ गया था, देन अभी हुमायूं से अकबर, अकबर से जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, इस तरह से जब हम लिख के बार बार रिवाइज करेंगे, उस चार्ट को भी आपको लगा लेना है, तो ये जो क्वेश्चन है ये आपके 100% राइट होंगे और इसमें आपको टफ वर्क नहीं करना है, केवल चार्ट लगा के उसको बार बार देखना है और इसी को अपने घर में, यानी इस जीके को, इस पोर्शन को आपको घर में एसएसटी के पोर्शन को जीना है, इसके साथ ही जीना है आपको अभी एक महीने तक, तो आपको ये चीजें इतनी ईजी रहेगी और मजा भी आएगा जब ये आप रिट्रेट करेंगे अपने कजन के साथ या अपने पेरेंट के साथ कि बाबर ने ऐसे किया था, इस तरह से वॉर, तो वो चीजें आपको क्या हो जाएगी, आपकी मेमोरी में बिल्कुल प्रिंट हो जाएगी। नेक्स्ट प्लीज। ज्योग्राफी, फर्स्ट एंड फोरमोस्ट रिक्वायरमेंट इज मैप बेस्ड स्टडी। क्यों कह रहा हूं मैं मैप बेस्ड स्टडी का, यहां पर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आते हैं, नेचुरल फोर्सेज ऑफ द अर्थ, जिसमें आपके वोल्केनिज्म है, अर्थक्वेक है, एंडोजेनेटिक एंड एक्सोजेनेटिक फोर्सेज है, डीकेइंग प्रोसेस है, सॉइल इरोजन है, तो ये सारे जो प्रोसेस हैं इनसे क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं। एयर प्रेशर कहाँ डिक्रीज होगा, कहाँ इंक्रीज होगा, किस तरह से इनके जो एयर प्रेशर के बेल्ट हैं अर्थ को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली वो इफेक्ट करते हैं।
अब यहाँ एक क्वेश्चन देखते हैं जो अर्थक्वेक से रिलेटेड है. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट कैटेगराइज्ड अंडर द हिमालयन अर्थक्वेक. वर्ड हिमालयन दिया है तो आपके दिमाग में सीधा क्लिक होना चाहिए हिमालय. यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दे रखे हैं, उत्तरकाशी अर्थक्वेक, कांगड़ा अर्थक्वेक, भुज अर्थक्वेक एंड दिल्ली अर्थक्वेक. अब हिमालय जो है रीजन या हिमालय माउंटेन्स है या उसका जो अटैच रीजन है उसमें वो कहाँ कहाँ है और वो कहाँ नहीं है ये पूछ रहा है नॉट. तो यहां ध्यान रखना होगा हमें क्वेश्चन की लैंग्वेज को पेशेंसली दो बार पढ़ना है. नॉट को फर्स्ट नोट कीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एसएसटी में या सोशल साइंस में या जिसको जीके कह सकते हैं. उस क्वेश्चन को आपने पेशेंसली एक बार देखा, दो बार देखा, लैंग्वेज को बहुत अच्छी तरह से देख लिया, आप सीधा आंसर दे देंगे भुज अर्थक्वेक, क्योंकि भुज गुजरात में है जहां हिमालयन रेंज नहीं, अदरवाइज उत्तरकाशी, कांगड़ा और दिल्ली तो हिमालयन रेंज में आते हैं. इस तरह से थोड़ा पेशेंस भी रखना होगा. नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका ज्योग्राफी का, अगेन जो आपके प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर यानी एग्जाम ट्रेंड से पूछा हुआ है, द टेम्परेट ग्रासलैंड ऑफ साउथ अफ्रीका और कॉल्ड. अब मैंने अभी कहा था मैप बेस्ड स्टडी, दैट मींस अगर आप एक ब्लैंक जो मैप आते हैं वर्ल्ड मैप और इंडिया का मैप, तो हमारे तो वर्ल्ड ज्योग्राफी है, इंडिया इतना सिलेबस में स्पेशली प्रेस्क्राइब नहीं, कोई भी चैप्टर नहीं. अब उस मैप के जो कॉन्टिनेंट्स दिख रहे हैं वहां पर आप अपने पेंसिल से कलर्ड डिफरेंट डिफरेंट कलर्ड पेंसिल से लिखिए विच ग्रासलैंड. जैसे इस क्वेश्चन में पूछा साउथ अफ्रीका, तो साउथ अफ्रीका का यहाँ आंसर हो जाएगा वेल्ड्स, राइट. और ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स लिख दीजिए. जो अर्जेंटीना है साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट, वहां पंपास लिख दीजिए. जो प्रेरीज है वह नॉर्थ अमेरिका में लिख दीजिए. स्टेपीज है जो एशियन कॉन्टिनेंट में लिख दीजिए. तो कॉन्टिनेंट का भी आपको आइडिया हो जाएगा और साथ ही साथ ग्रासलैंड सिस्टम आपके 100% परफेक्ट हो जाएंगे. फॉरेस्ट टाइप्स में भी आप इसी तरह मैप के कॉन्टिनेंट्स में जो एरियाज दिखते हैं उनको लिख लीजिए. सो वेरी इंपॉर्टेंट टिप्स फॉर दीज टाइप ऑफ क्वेश्चंस वेयर ग्रासलैंड सिस्टम, फॉरेस्ट टाइप्स, क्लाइमेट, टेम्परेचर, इस तरह के जो क्वेश्चंस आते हैं. और ये क्वेश्चंस कंटिन्यू आपके एग्जाम ट्रेंड में इसी तरह से क्वेश्चन पूछे गए, जो ट्रेंड देखा गया है. एनवायरमेंट एंड क्लाइमेट, तो इस तरह के क्वेश्चन. एनवायरमेंट में पॉल्यूशन, जो ग्रीन एनर्जी, जो हमारा कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन, तो ये सारी गैसेस कौन कौन सी होती है जो एनवायरनमेंट के लिए पोल्यूशन का काम करती है, वाटर पोल्यूशन एक्ट कब, एनवायरनमेंट एक्ट कब आया, ऐसे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट बनते हैं. ये केवल फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है जो हमारी रेगुलर क्लास होती है वहां पर मैं जहाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट लिखता हूँ. जब हम चैप्टर के एंड में क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं तो वहां पर आपने नोट किया होगा. और जब हम बहुत सारे अभी प्रैक्टिस टेस्ट करेंगे, मॉक टेस्ट करेंगे, यू विल बी 100% क्लियर ऑल दीज क्वेश्चंस वेरी इजी. नेक्स्ट प्लीज. लास्ट एंड वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन विच इज पॉलिटी. पॉलिटी दैट मींस इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. तो हम पहले इसका बेसिक स्ट्रक्चर देखते हैं. व्हाट इज द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, कैसे बना था, कौन कौन सी जो कमिटीज बनी थी, उनके हेड कौन कौन थे, ऐसे क्वेश्चन आते हैं. देन फंडामेंटल राइट्स, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी, डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसीज एंड फंडामेंटल ड्यूटीज. एंड लास्ट वन इज द लोकल सेल्फ गवर्नमेंट. तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं पॉलिटी के. एंड एक और आता है जुडिशियरी. तो ये टॉपिक अगर हम कवर कर लेते हैं और फंडामेंटल राइट्स, डीपीएसपी या फंडामेंटल ड्यूटीज से क्वेश्चन हर बार पूछा गया. विच ऑफ द फॉलोइंग इज ए फंडामेंटल राइट, ये क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है स्क्रीन पे. राइट टू वर्क, राइट टू फ्रीडम ऑफ रिलीजन, राइट टू प्रॉपर्टी और एल्स राइट टू प्रोटेक्शन ऑफ फॉरेस्ट. तो यहाँ फंडामेंटल राइट कौन सा है, ओनली राइट टू फ्रीडम ऑफ रिलीजन. राइट टू वर्क हमारा फंडामेंटल राइट नहीं है. राइट टू प्रॉपर्टी तो बिल्कुल ही नहीं है, उसको रिपील ही कर दिया गया था, हटा दिया गया था. राइट टू प्रोटेक्शन ऑफ फॉरेस्ट ये हमारा फंडामेंटल राइट नहीं है, ये हमें डीपीएसपी यानी हमारे डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी जो स्टेट वेलफेयर के थ्रू करता है उसके उसमें आता है. तो फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी, ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन बन जाते हैं पॉलिटी के. एक और बात पॉलिटी में मैं ये कहना चाहूंगा कि पॉलिटी के जो क्वेश्चन की लेंथ होती है वो बहुत बड़ी होती है. कई बार वो क्वेश्चन बहुत टफ भी होते हैं. अगर आपसे वह क्वेश्चन बिल्कुल ही समझ में नहीं आ रहा है या ऐसा फैक्ट पूछ लिया, जैसे कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस मैंने देखे थे जहां लोकसभा या विधानसभा में कितनी सीट्स हैं, रिजर्व्ड है फॉर एसटी और एससी, एकाध क्वेश्चन हम उसको, वैसे तो नेगेटिव मार्किंग आपकी नहीं है तो हम तीर तुक्का भी लगा सकते हैं, है ना. नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो हमें डरना नहीं है,
राइट। नेक्स्ट प्लीज। एक बहुत बड़ी टिप्स एंड ट्रिक्स, स्पेशली पॉलिटी की मैं बात कर रहा था अभी, डोंट स्किप द क्वेश्चन इफ इट अपीयर्स टू बी कॉम्प्लेक्स एज द आंसर मे बी सिंपल एंड वेरी इजी टू क्रैक। तो कई बार हम जो क्वेश्चन की लेंथ है, अब ध्यान देखिए इस क्वेश्चन की लेंथ आप देख पा रहे हैं, बहुत बड़ी, बहुत ज्यादा है। द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया हैज लेड डाउन स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स एंड प्रोसीजर्स दैट द पुलिस एंड अदर एजेंसीज हैव टू फॉलो फॉर द अरेस्ट डिटेंशन एंड इंटरोगेशन ऑफ एनी पर्सन। दीज गाइडलाइंस आर ऑल्सो नोन एज, यहाँ सिंपल सा आपके चैप्टर जो जुडिशरी वाला चैप्टर है जिसमें क्रिमिनल जस्टिस का पार्ट है, सीधा आंसर है कि ये गाइडलाइंस किसने दी थी, डीके बासु ने दी। अब एक मिनट का क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन जो गाइडलाइंस है या कमिटीज के हैं, जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का पोर्शन हमने किया था उससे आने की बहुत ही मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज बनती है। जहां तीन चार कमिटीज थी वहां पर भी इतनी ही लेंथ का क्वेश्चन आएगा तो उसे हमें गिवअप नहीं करना है, बिल्कुल उससे डरना नहीं है, घबराना नहीं, क्योंकि आंसर बहुत ईजी होगा। जैसे थ्री टीयर जो सिस्टम दिया था लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में विलेज लेवल का, वो किसने दिया था, तो कमेटी बलवंत राय मेहता कमेटी, जो हमने सारे क्लासेस में अपनी जो लाइव क्लासेस शौर्य भारत जिससे हम क्लासेस लेते हैं वहां बहुत अच्छी तरह से किया है। तो सिंपल सा है कि इसको स्किप नहीं करना है, उसको थोड़ा सा पेशेंस रखकर ध्यान से उसको देखना है एंड यू विल इजीली क्रैक दिस क्वेश्चन, राइट। सो दैट इज ऑल फ्रॉम माय साइड, बेस्ट ऑफ लक फॉर योर एग्जाम, मे यू अचीव विक्ट्री, 100% आप विक्ट्री अचीव करेंगे। शौर्य भारत जैसे लीडिंग टीम के साथ आप सभी पढ़ रहे हैं तो आपको कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। सो ऑल इज वेल, सब कुछ अच्छा होगा। थैंक यू, ओवर टू मेगा मैम। थैंक यू सो मच चंद्रवीर सर। आई मस्ट कन्वे माय मेनी थैंक्स अब सभी स्टूडेंट्स जिन्होंने पार्टिसिपेट किया, सभी पेरेंट्स जिन्होंने पार्टिसिपेट किया इस वेबिनार में, सेंट स्कूल के मद्देनजर जो आने वाले माह में एग्जाम है और जो मिलिट्री स्कूल का भी एग्जाम है उसके लिए भी वैल्यूएबल सेमिनार दी है, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। एट द सेम टाइम आई मस्ट कॉन्ग्रेचुलेट माई टीम फॉर कंडक्टिंग सच ए फैबुलस वेबिनार, इट एंड द एंड वॉज एब्सोल्यूटली ग्रेट। वेल डन चंद्रवीर, वेल डन कुशा, ज्योति, ललिता, वेल डन संजय एंड ऑब्वियसली मेगा एंड द एंटायर टेक्निकल टीम, यू हैव डन ए ग्रेट जॉब एंड बेहतरीन एनरिचिंग सेशन था ये। सो एंटायर माय टीम मेंबर, प्लीज फॉरगिव मी इफ आई हैव फॉरगॉटन एनी नेम। सो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद है और आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं मेरे प्यारे स्टूडेंट्स। और एक चीज मैं जरूर कहना चाहूंगा, वी आर ऑल्सो स्टार्टिंग एवरी डे प्रीमियम टेस्ट ऑन डेली बेसिस। दैट प्रीमियम टेस्ट विल बी, वो प्रीमियम टेस्ट आपको दिखेगा आपके ऐप के होम स्क्रीन पे, एंड चूंकि हम उसके लिए एक एडिशनल सर्वर को ले रहे हैं क्योंकि स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा है स्टूडेंट्स की, तो दैट विल बी ए वेरी मिनिमल कॉस्ट, अराउंड 50 rupees फॉर दैट पर्टिकुलर टेस्ट। सो बट दैट टेस्ट इज बीइंग, वो टेस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट, जो टीम है जो पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको लेकर प्रिपेयर कर रहे हैं। हमारा उद्देश्य है कि हम आप सभी को, आपका 9th को एग्जाम है तो हम आपको उस क्वेश्चन पेपर्स के माध्यम से और जो हमारी लाइव क्लासेस है उसके माध्यम से आपकी तैयारी इतनी स्ट्रांग कर दें कि आपने जो सपना देखा है वो पूरा हो जाए। और साथ ही साथ हम लोगों ने चूंकि ये जो क्रैश कोर्स शुरू किया था इसकी हमने ऐप की कॉस्ट भी हमने बहुत ही रीजनेबल रखी है सो दैट मैक्सिमम बच्चों को बेनिफिट हो सके। तो आप लोग जरूर शौर्य भारत की टीम के साथ पढ़ें, मैं आपको अश्योर करता हूं इस टीम का एक लीडिंग सदस्य या मुखिया होने के कारण कि मैं, मेरी टीम जो है वो बहुत मेहनत करती है अपने कंटेंट के लिए, मेरी टीम जो है वो आप लोगों की सच्चे दिल से हितैषी है और वो यकीनन कोई, वी विल नॉट लीव एनी स्टोन अनटर्न्ड, हम कोई ऐसी कसर नहीं छोड़ेंगे जो कि कहीं भी आपको दिक्कत दे सके। हमारा उद्देश्य रहेगा कि आपका सिलेक्शन हो। वंस अगेन आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, मेरा बहुत बहुत स्नेह और मेरी टीम को बहुत बहुत congratulations for conducting such a fabulous webinar. Once again, I must take team members' name, my technical team, जो संभाल रहे थे आपको भी पता होना चाहिए, हितेश जो हमारे CTO हैं वो पूरा technical देख रहे थे, साथ ही उनकी जो team member है प्रवीण सलोनी, उसके अलावा और भी सदस्य जो हिमांशु हैं जिन्होंने पूरी presentations को एक रूप दिया जो कि बच्चों को लिए वो एक palatable सॉल्यूशन बन सके। तो पूरी टीम ने आपके लिए मेहनत करी है,
साथ ही साथ जो मेरे जिन्होंने पूरा इसको स्पेयर हेड किया, मेगा जी ने जो पूरा का पूरा इसको लीड किया, साथ ही साथ डॉक्टर वनीता जिन्होंने इस आइडिया को जन्म दिया कि हमें बच्चों के साथ रूबरू होकर उनको एक बहुत डिटेल्ड इंसाइट देनी चाहिए, और जो मेरी टीम है अगर मैं बात करूं जो फैकल्टीज की, मैं एक बार नाम ले चुका हूं फिर भी मैं लेना चाहूंगा, संजय, ज्योति, देन ललिता, चंद्रवीर, कुशा, और आप सभी ने बेहतरीन काम किया है। थैंक यू सो मच, जय हिंद, आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। थैंक यू।